गुड इवनिंग एवरीबडी, सब लोग अपना वीडियो ऑन कर लें प्लीज। प्लीज स्विच ऑन योर वीडियो। कैन वी बी अ लिटिल मोर इंटरैक्टिव सो दैट वी कैन कनेक्ट। I can see a few more people joining in. Chanda ma'am, Smita ma'am, please switch on your video. Seema ma'am, Redmi Note. Yes, there I can see a few people joining in. Parshuram sir, please check your net connection. Am I audible to everybody? क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं और देख पा रहे हैं? Sheila ma'am, please switch on your camera. PN Single ma'am. Rajan sir, Rupa ma'am, please switch on your video. Usha ma'am, Alok sir, I would love to see you all so that we can connect better. Another 8 minutes to go before we start the webinar. Sab log aaram se baith jaye. So we have to learn certain new things today. कितने लोग तैयार हैं कुछ नया जानने को अपने बॉडी के बारे में? How many of y'all are interested to know a different aspect about your body and how it functions and why you have got into a particular condition? Please write in the chat box. Sabi ma'am, please switch on your camera. Anju ma'am, please switch on your camera. Okay, I can see a few people very interested in knowing the newer aspect of life. Hum log sab pareshan hai dawai kha kha ke, ha ya na? How many of us are sick and tired of having medicines without any effect, without any betterment? And we want to learn something new about our body by which we can work on ourselves. Yes or no? A few more participants. Let's make it very interactive. Anju ma'am, please switch on your video. Neelam ma'am, please switch on your video. It would be great to see y'all. People connecting from all over the place. So this 1 hour of togetherness, let's enjoy and make it very interactive. A few more people joining in. Sab log aaram se baith jaye in whichever place you want to sit, so that you can watch the webinar and do certain kriyas which Swami ji is going to tell you all. So aaram se baith jaye jahan bhi aap baithna chahte, and try not to take the support of the chair. Try to sit straight jitna ho sakta hai. A few more people joining in. Please write down your name and numbers so that we can connect to you. Lalita ji, please switch on your videos. An earnest request to everybody, jo log apna video on nahi kiye, please apna video on kare. Now if I have your permission, I would like to share some screen time with you. Do I have your permission? Please write in the chat box so that I can share. Hello ma'am, Aarti ma'am, yes, good evening. So if you permit me, I will share some things about the webinar, what this webinar is all about. How many people are suffering from pain and taking painkillers? कितने लोग यहाँ पर पेन किलर लेते हैं क्योंकि उनके पास कोई रास्ता नहीं है और वो रास्ता ढूंढ रहे हैं? हाउ मेनी ऑफ अस आर इनटू पेन किलर्स? प्लीज राइट डाउन इन द चैट बॉक्स. लेट अस गेट टू नो यू बेटर सो दैट वी कैन हेल्प यू आउट ऑफ द सिचुएशन.
कितने लोग पेन से परेशान है एंड दे वांट फ्रीडम फ्रॉम पेन एंड मेडिसिन, दवाई खाते खाते थक गए हैं. ओके, मोनिका मैम राइट्स शी इज टायर्ड ऑफ टेकिंग मेडिसिंस. ओके, सो आई वुड लाइक टू शेयर द स्क्रीन. So what are we here for? What is this webinar all about? This webinar is about the paid online Ashtang Chikitsa online therapy program. It's an introductory webinar. Okay? अभी आपको इस webinar से क्या मिलेगा और मैं कौन हूँ? So namaskar everybody, welcome you to the much awaited Ashtang Chikitsa webinar. My name is Rachna Bothra. On behalf of Team Avisa Healing and Fitness Private Limited, I welcome you all to the webinar. So here, what are we going to learn? We are going to learn a unique therapy for curing our pain or the pain of our loved ones who are suffering for months and days and years without any relief. और दवाई खा रहे हैं, उससे भी साइड इफेक्ट झेल रहे हैं, सब कुछ ट्राई कर लिया, योगा प्राणायाम, बट उनको कोई रास्ता दिखाई नहीं दिया. सो हियर वी विल बी, सो व्हाट्स दिस वेबिनार ऑल अबाउट? कुंभक पद्धति. हम यहाँ पर एक अष्टांग चिकित्सा को रिवाइव कर रहे हैं जो हमारे इंडिया में ही था, अब हम लोग भूल गए हैं क्योंकि हम मॉडर्न मेडिसिन की तरफ जा रहे हैं और उससे भी हम परेशान हो गए. यस और नो प्लीज राइट इन द चैट बॉक्स. हाउ मेनी ऑफ यू ऑल आर सिक एंड टायर्ड ऑफ चूइंग अ मेडिसिन स्टार्टिंग द डे अर्ली इन द मॉर्निंग? आंख खुलते ही दवाई खानी पड़ती है, स्टिफनेस होता है, परेशान है. कितने लोग जूझ रहे हैं इस सिचुएशन से और उनको सोल्यूशन चाहिए. So some problems, these are a very, very few problems that we can deal with. There are many more, but we can't write down everything. So the most common problems which people are facing today, there is no age barrier. Har kisi ko 30s mein bhi osteoarthritis ho raha hai, rheumatic arthritis ho raha hai, frozen shoulder, slip disc, muscular dystrophy. There are certain diseases which Allopathy has no answer to. तो वो सब चीजों की सोल्यूशन आप ढूंढ रहे हैं और यहाँ पर हमारे स्वामी जी उन सब चीजों को रिवाइव कर रहे हैं आपके लिए, ताकि आप पेन फ्री जीवन जी सको. So we are trying to reverse neuromuscular problems with Kumbhak therapy. So freedom from pain and freedom from medicine. What is the solution? क्या आप बता सकते हैं कि अगर हमारा शरीर हर आदमी का अलग अलग है तो क्या एक ही मेडिसिन सब बॉडी को काम कर सकता है? प्लीज राइट इन द चैट बॉक्स. डू यू थिंक इट इज फेयर दैट वन मेडिसिन एज द एलोपैथी प्रिस्क्राइब्स शुड बी सेम फॉर ऑल ऑफ यू X, Y, Z, when we have different human systems and different body? Do you think this is fair? A logical mind says, no, it is not fair. Human systems are different. So each person has a different problem. So don't we want to reach at the root cause of the problem? क्या हम लोग नहीं जानना चाहते हैं कि हमारा problem कहां से शुरू हुआ है? हाउ मेनी ऑफ अस आर इंटरेस्टेड टू नो वेयर द प्रॉब्लम हैज बिगन फ्रॉम? प्लीज राइट इन द चैट बॉक्स. सो एट अवीसा हीलिंग एंड फिटनेस वी आर रिवाइविंग अष्टांग चिकित्सा टू एड्रेस द स्ट्रक्चरल इश्यूज ऑफ अ ह्यूमन बीइंग. सो व्हेन वी से स्ट्रक्चर ऑफ द ह्यूमन बॉडी, द मस्क्यूलोस्केलेटल सिस्टम इज वन ऑफ देम. How the structure of the human body can function in the best possible way that
That is our purpose at Avisa Healing and Fitness. So it's a profound way of addressing the structural aspects of a human being. So now I'd like to introduce Swami Raj Vibhuji, who is a rare Kumbhak yogi, a human exponent expert who has transformed lives of thousands of people in India, Europe, and USA. And so many people have found relief from chronic ailments like diabetes, thyroid, BP, heart. And now we have a pleasure that he's with us to take us out of our neuromuscular problems. So without much delay, I would like to welcome Swami Raj Vibhuji. I'll stop sharing the screen here. Swami Raj Vibhuji, please. Okay. Am I audible? Meri awaaz aa rahi hai? Yes, yes, Swamiji, your voice is audible. Right. So, Ashtanga Chikitsa. When we say Ashtanga Chikitsa, first of all, I'll tell you how to come out of a problem, right? But the way we are approaching a neuromuscular or skeletal problem, jis tarike se hum arthritis, rheumatoid arthritis, cervical, slip disc, knee pain, lower back pain, frozen shoulder, tennis elbow. The way we are approaching these problems, what at present we are trying to do is just cutting off the pain. Abhi hum kya kar rahe hain? Pain cut off kar rahe hain na? Is there anything else that we are doing? Iske alawa kuch kar bhi nahi sakte. Aisa bolte. What maximum doctor tells you? घुटने खराब हो गए तो घुटने बदलवा लो. यस और नो? है ना? हिंदी इंग्लिश दोनों में बोलेंगे. कुछ लोगों को इंग्लिश चाहिए, कुछ लोगों को हिंदी चाहिए, तो दोनों में बात करेंगे. ठीक है ना? अभी डॉक्टर क्या बोलते हैं कि जहां पे भी प्रॉब्लम है वहां कुछ मशीन, कुछ आर्टिफिशियल लगवा लो. यही कहते हैं ना? और वो घुटने बदलवाने के बाद परेशानी कम होती है, बढ़ जाती है? परेशानी बढ़ जाती. किसी भी की भी परेशानी जल्दी ठीक नहीं होती है. सो इज दैट द सोल्यूशन? क्या वो सोल्यूशन है इसका? हमें सोल्यूशन ढूंढना है ना, तो मैं आपको बता रहा हूं कैसे सोल्यूशन मिलेगा. यू हैव टू पे लिटिल अटेंशन. थोड़ा समझना पड़ेगा. आपकी ट्रेनिंग ना अलग तरीके से हुई, तो आपको थोड़ा सा ओपन रखना. जस्ट ओपन अप योर सेल्फ, कीप योर सेल्फ ओपन, एंड यू विल फाइंड अ सोल्यूशन. फिर सोल्यूशन मिलेगा. So what I am saying, एक कॉन्टेक्स्ट लेके चलते हैं ना, एक प्रॉब्लम लेके चलते हैं. फिर मैं बताऊंगा कि वो प्रॉब्लम ठीक कैसे कर. ठीक है? सो ऑलमोस्ट ऑल ऑफ यू नो, सभी जानते हैं ना एक चीज कि जॉइंट में प्रॉब्लम आया तो जॉइंट में वो कार्टिलेज घिस गया, जॉइंट में गैप आ गया, तभी प्रॉब्लम आता. दिस यू नो, ये आप जानते हैं ना, एवरीबडी कैन रिलेट टू इट. हर एक को यही बताया गया, राइट? सो हाउ टू करेक्ट इट? सवाल क्या है? उसको ठीक कैसे करना? यही है सवाल. वो घिस गया है ना, ऑप्शन मिलेगा. घिस गया है तो पहले भी तो लोग होते थे. 100 years back लोगों का इतना नहीं घिसता था. Maybe because of a very, very old age. Even old age people used to do lot of work. है ना? बहुत सारे बूढ़े पुराने भी काफी काम कर लेते थे. आजकल तो 30s में शुरू हो गया ना, 30-35 साल पे शुरू हो जाता है दर्द. तो पहले नहीं घिस रहा था क्या? आज ही घिस रहा है. हमारे दादा दादी नाना नानी का क्यों नहीं घिस रहा था इतना, जितना तेजी से हमारा घिस रहा है ना? ये क्वेश्चन पहले समझना पड़ेगा. इसका मतलब है देर इज समथिंग, देर इज एन एस्पेक्ट इन योर बॉडी. आपका शरीर ना 8 सॉफ्टवेयर पे काम करता है. तो पहला क्या है? पहला सॉफ्टवेयर क्या है? वो फास्ट घिसना, यानी विकृति शरीर. वी कॉल इट विकृति शरीर. विकृति हो रही है ना शरीर में, घिस रहा है. तो आज जल्दी घिस रहा है, पहले भी घिस रहा था मगर देर से घिसता.
तो व्हाई इट इज हैपनिंग फास्ट, तेजी से क्यों हो रहा है, क्या उसको रोक सकते हैं, क्या उसको रोक सकते हैं? दवा क्वेश्चन क्या होना चाहिए, क्या अभी हम विकृति को रोक सकते हैं? पहले घिसने की स्पीड तो कम कर दो, यस और नो? आप उसके लिए क्या कर रहे हैं? नहीं, आप तो कुछ भी नहीं कर रहे क्योंकि जानते ही नहीं है कि कैसे रोकना है। तो मैं आपको बताऊंगा, आप जितना समझते हैं उससे ज्यादा आप समझदार हैं। यू आर मोर वाइज देन यू व्हाट यू थिंक। केवल आपको सही दिशा में देखने की जरूरत है। अच्छा मुझे बताइए, कोई आपको अगर मुक्का मार रहा है, somebody is hitting you, तो नुकसान हो सकता है ना, विकृति हो सकती है ना। हाउ डू यू प्रोटेक्ट योर सेल्फ, बचाते कैसे हैं? अगर आपको पता चल गया इससे नुकसान हो सकता है, हाउ डू यू प्रोटेक्ट योर सेल्फ? इमेजिन somebody hitting you, कोई आपको मार रहा है जोर से, आप क्या करेंगे, वॉट विल यू डू? देखो हिट बैक वाला एक अलग बात है ना, हिट बैक करना एक अलग बात है, बट वॉट विल यू डू टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ? पहले प्रोटेक्ट करने के लिए करेंगे क्या, अपने शरीर को टाइट कर लेते हैं ना, अपने शरीर को थोड़ा टाइट कर लेते हैं, हाँ है ना? इमेजिन करो कोई मुक्का मारा, व्हाट विल यू डू टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ? शरीर को टाइट कर लेंगे, यस और नो? आपको थोड़ा मेरे साथ में रहना पड़ेगा, है ना, इन्वॉल्व होना पड़ेगा। देखिए कोर्स आप ज्वाइन करें नहीं करें, आपकी आपकी सुविधा, आपकी फ्रीडम, मगर समझ तो सबको आना चाहिए ना कि क्या करना है, ये तो समझना चाहिए ना। तो आप टाइट कर लेते हैं शरीर को, जरा टाइट करें अपने शरीर को, जस्ट टेंस इट टाइट, टाइट करें। हाउ डू यू टेंस योर बॉडी, कैसे टाइट करते हैं, कैसे टाइट करते हैं? वो मसल्स, बोन, ऐसा कुछ याद आ रहा होगा? नहीं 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 नहीं, नहीं। वापस टाइट करो, सभी जोर से टाइट करो, जोर से टाइट करो पूरे शरीर को। यू होल्ड योर ब्रेथ, सांस रोक लेते हैं आप, हाँ या ना? सांस रोक लेते हैं पीछे, तभी टाइट होता है, बिना सांस रोके टाइट नहीं होगा। तो जरा लाइफ को ना थोड़ा सा ठीक से देखेंगे, हमें सॉल्यूशन यहीं पे मिल जाएगा। आप लोग बहुत समझदार हो, आज देखना बहुत सारी चीज दिखाई देगी, ठीक है? तो सांस रोक के टाइट करते हैं शरीर को, वरना नहीं कर सकते। अच्छा तो आपको विकृति अगर हटाना है तो आपके पास में मैकेनिज्म दिया हुआ है ना कि कैसे सांस, लेकिन आपको मालूम क्या करना है कि किस तरीके से सांस को रोकें कि वो घिसावट बंद हो जाए, विकृति बंद हो, पहली चीज, ठीक है? आठ चीजें बता रहा हूं मैं आपको सॉल्यूशन के लिए, आठों एक साथ करना होता है। दूसरी चीज, भाई रोज तो नए सेल्स बन रहे ना, आप डॉक्टर से पूछें, साइंटिस्टों से पूछें, किसी से भी पूछें, वो क्या बोलेंगे, रोज लाखों नए नए कोशिकाएं बनती हैं। अरे रोज जब नई बन रही हैं तो आपका घिसे ही क्यों जा रहा है, बन क्यों नहीं रहा? क्योंकि वो एस्पेक्ट कमजोर हो गया ना, ठीक से बन नहीं पा रहा। रोज बन जाना चाहिए, नया बन जाना चाहिए उसको, भाई हड्डी टूट जाती है ना तो जुड़ जाती है ना, नया बन जाता है वहां पे, हाँ या ना? चोट लगती है तो ठीक हो जाता है ना, आपको कहीं चोट लगी फिर ठीक हो जाता है, होता है कि नहीं? तो नए सेल्स बन रहे हैं ना, नए सेल्स बन रहे हैं, तो नए सेल्स जब बन रहे हैं तो आपका तो वो घुटने का जो ज्वाइंट है या कहीं भी हाथ का जो ज्वाइंट है, एंकल का, मणिबंध, रिस्ट का, ये तो वापस से बन जाना चाहिए। वापस से क्यों नहीं बन रहा? हाँ तो इसे कहते हैं प्रकृति शरीर, ये दूसरा शरीर आ गया, अष्टांग चिकित्सा कर रहे हैं हम, आठ शरीर के बारे में बताऊंगा मैं आपको। नए अगर बन जाएंगे तो ठीक हो जाएगा ना। अगर आपके बोन्स पोरस हो रहे हैं, ऑस्टियोपोरोसिस, किसका ऑस्टियोपोरोसिस कैल्शियम खा के ठीक हो गया बता दो कोई, किसी का नहीं हुआ आज तक। 200% कैंसर बढ़ जाता है, चांस बढ़ जाते हैं कैंसर के कैल्शियम खाने से लगातार लंबे समय तक खाएं, मालूम है आपको, ब्रेस्ट कैंसर के चांस बढ़ जाते हैं। तो कैल्शियम खाकर तो किसी की हड्डी मजबूत नहीं हुई, कमजोरी होती जा रही है, सारी दुनिया कैल्शियम खा रही है बचपन से, हाँ या ना? आपको आंखें खोलनी पड़ेंगी, आप लोग ज्यादा समझदार हैं जितना सोचते हैं उससे। तो क्या हुआ, प्रॉब्लम कहाँ आ गई, वो नए सेल्स प्रॉपरली नहीं रिप्लेस हो कर रहे पुराने, इसे कहते हैं प्रकृति शरीर, नए पुराने को नए रिप्लेस कर देने चाहिए, तो वो प्रकृति शरीर आपका कमजोर हो गया। पहले भी तो रिप्लेस होता था ना, ऑस्टियोपोरोसिस कितने लोगों को होता था 100 साल पहले, हाउ मेनी पीपल हैड ऑस्टियोपोरोसिस 100 ईयर्स बैक,
ना के बराबर आया ना। सो प्रकृति शरीर कम हो गया। अच्छा एक बात बताइए देन, कोई मसल्स बनाने आपको हाथ के कैसे बनाएंगे? बढ़ाने लेने, ये ना पतला है इसको बढ़ा देना, कैसे बढ़ाओगे? बनाने की बात करना है ना, तो बनाने की बात बता रहा हूं मैं, इसको बढ़ाना है तो कैसे बढ़ाओगे? आप जब सब जानते हैं कितने लोगों का दाएं हाथ स्ट्रांग है, कितने लोगों का दाएं हाथ स्ट्रांग है उठाइए, राइट हैंड को उठाइए, कितने लोगों का बाएं हाथ स्ट्रांग है, बाएं हाथ कितने लोगों का स्ट्रांग है, कैसे किया, हाउ डिड यू डू इट? आप ही ने किया ना, व्हेन यू वर बॉर्न दिस वाज नॉट द केस। एक को ज्यादा स्ट्रांग बना दिया दूसरे से, यू डिड इट, आपने किया, कैसे किया, कैसे किया? सपोज कीजिए आपको राइट हैंड के मसल्स बड़े करने हैं, तो मैं एक एग्जांपल देता हूं, आप वो करोगे तो आप भी, आपको भी मालूम है बड़े हो जाए। आप एक काम कीजिए, कोई भी वेट ले लीजिए, जिम में वेट होता है, जिम चले जाओ, नहीं तो घर पे ले आओ एक डंबल ले आओ, केवल राइट हैंड से डंबल उठाओ रोज के रोज, एक महीने बाद क्या होगा, एक महीने बाद क्या होगा, राइट हैंड के मसल बढ़ जाएंगे। हाँ या ना, हाँ या ना, यस। लेकिन मैजिक कहां पे है? मैजिक ये नहीं है डंबल उठा के वे आपने मसल बना दिए, मैजिक कहां पे? आपको मालूम नहीं कैसे मसल, आपको मालूम नहीं डंबल उठाया कैसे, आप जोर कैसे लगाया, आपने आपने जोर कैसे लगाया, जोर लगा के देखिए जरा, अपने एक हाथ को ऐसे रखिए, दूसरे हाथ से मुट्ठी बांधो, ठीक है, पुश योर लेफ्ट हैंड वेरी, लेफ्ट पाम वेरी हार्ड, अपने बाएं हथेली को जोर से धक्का दें, एफर्ट करें, जोर लगाएं। हाउ डू यू अप्लाई, हाउ डू यू मेक एफर्ट, जोर कैसे लगाते हैं, कैसे लगाते हैं? अभी भी आपकी ट्रेनिंग क्या हुई है, मसल्स बोन्स नर्वस सिस्टम ये वो, नहीं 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 नहीं, नहीं। आप ज्यादा समझदार हैं, वापस से करेंगे, जहां मैं बोल रहा हूं वहां देखेंगे, वापस से जोर लगाइए, जोर से पुश कीजिए, जितना एफर्ट लगाना चाहते हैं, जितना जोर लगाना चाहते हैं उतनी सांस रोकनी पड़ती, हाँ या ना, हाँ या ना। एफर्ट दूसरे तरीके से लगाएं, कैसे खींचते हैं, ठीक है, क्लास्प योर फिंगर्स, उंगलियों को फंसा लें, खींचो जोर लगा के खींचो, खींचने का एफर्ट लगाओ, हाउ डू यू पुल, सांस रोक लेते हैं, हाँ या ना। तो वेट उठाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, जोर लगाने के लिए जब वेट उठाते हैं तब जोर लगाते हैं तो क्या करना पड़ता, सांस रोकना पड़ता। तो अपना जो भी हाथ स्ट्रांग है ना उसको ऊपर उठाएं, जरा ऊपर उठाए अपने, लेफ्ट राइट व्हाट एवर, तो टाइट कर लो, टाइट कर लो, टाइट कर लो, दूसरा लूज है ना, देखो सांस रोक के आपने क्या किया, उस हाथ को टाइट कर दिया, डायरेक्शन दे दिया ना, उस मसल की, उस हाथ के मसल की तरफ में डायरेक्शन दे दिया। तो जब आपने एक हाथ से काम ज्यादा किया तो आपने काम कैसे किया, मैजिक बता रहा हूं इसका। पीछे देखेंगे तो आपने सांस अलग अलग अनुपात में रोकी और उस तरफ दिशा दे दिया। जब आपने एक हाथ से डंबल उठाया तो डंबल कैसे उठाया, दो चीजें इस्तेमाल की, सांस को रोकना और मसल्स, सांस के रोकने की डायरेक्शन कहां गई, उस हाथ के मसल की तरफ में, और वह हाथ स्ट्रांग हो गया। जब एक हाथ से आपने ज्यादा काम किया तो वह हाथ स्ट्रांग हो गया, मगर काम कैसे किया इसका मैकेनिक्स मैं आपको बता रहा हूं। सांस रोक के आपने डायरेक्शन दे दी, बिना सांस रोक के आप शरीर नहीं हिलाते कोई भी, सुबह से शाम तक वॉकिंग जॉगिंग योगा जुम्बा एरोबिक्स क्लाइंबिंग स्टेयर केसेस हाउस होल्ड वर्क कोई भी काम करते हैं, पीछे अलग अलग अनुपात में डिफरेंट प्रोपोर्शन में सांस रोक के वो कंट्रोल करते हैं, डायरेक्शन देते हैं, सांस रोक के डायरेक्शन दिया। तो आप जानते हैं ना, आप प्लीज म्यूटेड रखिए अपने आप को, नहीं तो फिर डिस्टर्बेंस होता है, बाकी लोग सुन नहीं पाएंगे, बीच में डिस्टर्बेंस हो। सो दो चीज अभी बात किया हमने, दो चीज अभी बात किया ना, विकृति शरीर, विकृति को कैसे कम करना, वो भी सांस रोक के करना, वो कैसे तो हम बताएंगे, अभी आपको मालूम नहीं है, मगर वैसे ही आप प्रोटेक्ट करते हैं, बचाते ऐसे ही, यहां बनाते कैसे, हाउ डू यू बिल्ड योर बॉडी, बाय होल्डिंग द ब्रेथ एंड गिविंग अ ट्रिगर, वहां पे ट्रिगर देते हैं, बाय होल्डिंग द ब्रेथ एंड गिविंग अ ट्रिगर आप जनरेट कर सकते हैं अपने कार्टिलेजेस को, अगर आप सही दिशा दे दें उसको, ब्रेथ होल्ड को सही दिशा दे दें। तीसरा शरीर,
ध्यान दीजिए, आप लोग को समझ में आएगा। तीसरा शरीर संख्या शरीर, संख्या या संख्या उसका मतलब क्या होता है? प्रोपोर्शन। सपोज कीजिए आपकी बाईं तरफ जो है वो कमजोर है और दायां बॉडी का साइड जो है वो ज्यादा मजबूत है, तो इंबैलेंस हो गया ना। अगर इंबैलेंस होगा तो तकलीफ होगी। अगर एक पांव छोटा है एक पांव बड़ा है, दौड़ के देखिए जरा, इफ यू रन व्हाट विल हैपन? मोर इंबैलेंस, यस और नो? ज्यादा इंबैलेंस हो जाएगा। तो कभी कभी लोगों का ना एक घुटना दर्द करता है दूसरा नहीं दर्द करता, ऐसा होता है। कमर का एक साइड दर्द करता है दूसरा नहीं कर रहा, हाथ का एक हाथ दर्द कर रहा है, एक शोल्डर दर्द कर रहा है दूसरा नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? एक तरफ ही क्यों कर रहा है? क्योंकि इंबैलेंस है बॉडी में, हाँ है ना। तो आपने उस इंबैलेंस को ठीक करने के लिए क्या किया? आपको तानना चाहिए ना अपना एक साइड जो छोटा हो गया। अच्छा एक काम कीजिए, अपना दाया हाथ सामने की तरफ रखिए, ऐसे तानने की कोशिश करो, तानने की कोशिश करो और आगे की ओर पुश करने की कोशिश, तानने की कोशिश करो। कैसे? नहीं नहीं ऐसे नहीं, झटका नहीं देना, झटका नहीं देना, झटका नहीं देना, झटका नहीं, झटका नहीं देना, सीधा रखिए, उसको तानने की कोशिश कीजिए, स्ट्रेच करने की कोशिश करो। या ऐसा करते हैं, चलो ठीक है, ऐसा नहीं समझ में आएगा, एक हाथ को ऐसे सिर के ऊपर पकड़ लें, एक हाथ को सिर के ऊपर पकड़ लें और जैसे राइट हैंड को लेफ्ट हैंड से खींचने की कोशिश कर, खींचने की कोशिश करो। कैसे खींचते हैं? कैसे तानेंगे अपने आपको? पीछे सांस रोक रहे हैं, सांस रोक रहे हैं, बिना सांस रोके आप तान नहीं सकते अपने आपको। अगर आपको अलाइन करना है तो आपको सांस रोक के करना पड़ेगा अलाइन, तब जाके सही अलाइन होगा। तो अलाइनमेंट के लिए आप कुछ कर रहे हो? नहीं कर रहे आप अलाइनमेंट के लिए। फिर आप सोचते हैं कि आप ठीक हो जाएंगे, नहीं होंगे ठीक, अलाइनमेंट करना पड़ेगा आपको। हाँ तो संख्या शरीर, अगर संख्या सही होगी ना तो बहुत अच्छे से काम करेगा शरीर, अलाइनमेंट होगा ना बहुत अच्छे से काम करेगा, अलाइनमेंट नहीं होगा तो बड़ी बड़ी मुश्किल हो जाएगी। ठीक है आगे चलते हैं। तीन शरीर बता दिए मैंने आपको, तीन ट्रीटमेंट भी बता दिया मैंने आपको, लेकिन हर एक का बेस क्या है? हर एक का बेस क्या है? ब्रेथ होल्ड करके कहीं ही होता। चौथा शरीर, चौथा शरीर मर्म प्रमाण शरीर, प्रमाण शरीर यानी लीवर अगर इंसान का निकाल दो तो इंसान काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा ना, यू विल नॉट बी एबल टू फंक्शन। अगर लीवर निकाल, हार्ट निकाल दें, नहीं, किडनी निकाल दें, नहीं कर पाएगा, है ना। तो यानी उनकी जरूरत है। अच्छा अगर आप अपने जॉइंट को देखें ना, कई के जॉइंट में ना लाल रंग की सूजन होगी और कई के जॉइंट ना काले हो जाते हैं। जॉइंट पेन अलग अलग तरीके का हो सकता है, इन्फ्लेमेशन हो सकता है या फिर घिसावट हो सकती है, दो तरीके से हो सकते हैं, जरूरी नहीं है सबकी घिसावट ही है। कईयों के ना सूजन है, रेडिशनेस है, और रेडिशनेस किस वजह से होता? या तो वहां चोट लगी है तब तो रेडिशनेस आए, अगर चोट नहीं लगी तो किस वजह से होगा? अगर आपका डाइजेशन ठीक नहीं होगा ना, अगर आपका लिवर ठीक से काम नहीं कर रहा तो भी ज्वाइंट पेन आ सकता है। एक रीजन ज्वाइंट पेन का होता है आपका डाइजेस्टिव स्ट्रेंथ ठीक नहीं है, लिवर ठीक नहीं काम कर रहा, बाई गठिया ऐसे, या फिर एक जॉइंट में इंफ्लेमेशन हो है। तो कारण किया कि आपका प्रॉब्लम क्या है? नहीं तो पेन है तो पेन किलर खा लिया और एक्सरे करा के देख लिया, गैप है जी बस। क्या मैं बता रहा हूं, संख्या शरीर। अगर लिवर को आपको ठीक करना है तो कैसे करेंगे? कोई गोली खा के लिवर ठीक होता है? स्ट्रांग होता है, लिवर वीक हो गया समझ लीजिए, डाइजेशन वीक हो गया, उसको स्ट्रांग कैसे करेंगे? लिवर को स्ट्रांग कैसे करेंगे? अंदर की ओर आपको काम करना पड़ेगा ना, पर लीवर तो हम नहीं काम करते, लीवर का वो तो अपने आप ही होता है, अपने आप ही होता है ना, लीवर तो अपने आप ही काम करता है। अच्छा एक बात बताइए, आप कैसे इंपैक्ट कर सकते हैं लीवर को, लीवर को कैसे असर दे सकते हैं? बड़ा सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूं, कुछ लोगों को हो सकता है अच्छा ना लगे, मगर इससे अच्छा बुरा नहीं है, ये एग्जांपल बिल्कुल सटीक है। कॉन्स्टिपेशन होता है ना लोगों को, कॉन्स्टिपेशन होता है, सभी को होता है, कभी ना कभी सभी को हो जाता है।
तो आपको अगर फीकल मैटर को, वो जो मल है उसको निकालने की कोशिश करनी है तो क्या करते हैं, जोर लगाते हैं ना, जोर लगाते हैं। कैसे जोर लगाते हैं, कैसे लगाते हैं, सांस रोक के करके देखिए, हाँ या ना, सांस रोक के लगाते हैं ना। ऐसे ही अगर आप सांस रोक लें, बाहर की तरफ में डायरेक्शन ना दें, स्टैच्यू हो जाओ, क्या होगा, थोड़ी देर में हार्ट रेट बढ़ जाएगा, पसीना आना शुरू हो जाएगा, गर्मी बढ़ जाएगी, शरीर गर्मी लगने लग जाएगी। तो यानी सांस रोक के डायरेक्शन कहाँ गया, ट्रिगर कहाँ गया, ट्रिगर कहाँ गया, अंदर चला गया ना, हार्ट की तरफ में, लिवर की तरफ में, डाइजेशन की तरफ में। रचना जी को किसी की आवाज आ रही है, वो बंद कीजिए, देखिए किसकी आवाज आ रही है। तो आपने लिवर को भी अगर स्ट्रॉन्ग करना है, जो कि अभी तो आपको तरीका मालूम नहीं ना, हार्ट को कैसे स्ट्रॉन्ग करें, किडनी को कैसे स्ट्रॉन्ग करें, थायराइड को कैसे स्ट्रॉन्ग करें, अभी तो तरीका मालूम नहीं आपको, लेकिन मैं आपको तरीका बता रहा हूं। इसे केवल ब्रेथ होल्ड से ही किया जा सकता, और कोई तरीका ही नहीं है। मगर कैसे करना है वही हम सिखाते हैं क्लास में, क्योंकि हर एक के लिए अलग होता है, कस्टमाइज होता है। आपकी क्या कमजोरी है वो पहले हम डायग्नोस करते हैं कि कौन सा फोर्स अंदर कमजोर हो गया जिससे ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं, और उसके हिसाब से आपकी आपके मेथड को कस्टमाइज किया जाता है। नहीं नहीं, विपस्सना नहीं है जी, विपस्सना का मतलब होता है देखना नागर साहब, विपस्सना का मतलब होता है देखना। हम लोग एफर्ट लगा रहे हैं, है ना, हम विपस्सना हमें नहीं चाहिए, निर्वाण नहीं चाहिए। देखिए निर्वाण नहीं देने वाले हम आपको, साफ साफ बता दें, आपको हेल्थ देंगे हम, सीधी सी बात, ना मुक्ति देंगे, ना समाधि देंगे, ना निर्वाण देंगे। समाधि चाहिए तो योगा करो, निर्वाण चाहिए तो विपस्सना करो, हम आपको हेल्थ देंगे, सीधी सी बात। आपका जॉइंट पेन खत्म करना है, स्ट्रांग बनाना है, आपको यंग बनाएंगे, सीधी सी बात करो, ये योगा नहीं है। आपको अगर समाधि चाहिए तो योगा कीजिए, हम आपको कभी रोकेंगे नहीं किसी चीज के लिए। बट हम क्या कर रहे हैं वो क्लियर कट बात बता दें, हम अष्टांग चिकित्सा कर रहे हैं और कुंभक के जरिए ये अष्टांग चिकित्सा पॉसिबल है, और किसी तरीके से पॉसिबल ही नहीं है। तो हम आपका जेनेटिक मेकअप भी ठीक कर देंगे, मगर मुक्ति नहीं देंगे, निर्वाण नहीं देंगे, समाधि नहीं देंगे हम, सीधी सी बात। वो चाहिए तो आप विपस्सना कीजिए, आप ध्यान कीजिए, आप योगा कीजिए, आप जो मर्जी कीजिए। प्रमाण शरीर है, तो अगर आपके लिवर को हेल्दी करना है, अगर आपके हार्ट को मजबूत करना है तो हमारे पास में आइए, अगर मुक्ति चाहिए तो फिर योगा कीजिए या विपस्सना कीजिए। प्रमाण शरीर बताया, थोड़ा ऑर्गन ना साथ में काम करते हैं। हाँ, तो कुंभक थेरेपी है ये, कुंभक ब्रेथ होल्ड या एफर्ट मेकिंग मैकेनिज्म होता है। इसको और भी जगह इस्तेमाल किया जाता है, योगा भी इस्तेमाल करता है कुंभक को मुक्ति के लिए, समाधि के लिए, बट हमें वो नहीं चाहिए, हम इसे हेल्थ के लिए कर, ये आपके ही जीवन का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। कविता जी आपको वही मैं बता रहा हूं, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर पे आ रहे हैं अभी, ठीक है ना, आते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर पे। प्रमाण शरीर, आपके अगर ऑर्गन के फंक्शन स्ट्रांग हो जाए, ऑर्गन मजबूत हो जाए, तो आपको कोई जिसे कहते हैं हम जैसे ये डायबिटीज वो होते हैं ना, डायबिटीज, थायराइड, हाँ, ऐसी तरीके की बीमारी होगी क्या आपको अगर आपके ऑर्गन स्ट्रांग हो जाए तो? क्रॉनिक डिजीज कहते हैं इनको, क्या कहते हैं, क्रॉनिक डिजीज, क्रॉनिक डिजीज नहीं होगा। प्रमाण शरीर, तो ये एक और शरीर है आपका, जो ऑर्गन्स हैं आपके अंदर, ठीक है। आगे चलते हैं मर्म शरीर। अच्छा एक बात बताएं, आपका जो ऑर्गन है लिवर और हार्ट है, और आपका जो हाथ है, इन दोनों को साथ में काम करना पड़ता है ना। अगर आप दौड़ेंगे तो हार्ट रेट बढ़ जाएगा ना, हार्ट रेट बढ़ जाएगा, तो यानी आपके ऑर्गन और आपका शरीर दोनों आपस में मिलके काम करते हैं। मगर किस तरीके से काम करते हैं, तो उसका एक सॉफ्टवेयर है कि भाई हार्ट किस रेट से बढ़ना चाहिए जब ये इंसान शरीर को हिला रहा है। अब देखिए, अगर आपको मालूम हो तो पहाड़ चढ़ेंगे, अगर पहाड़ चढ़ेंगे जो वो वहां पहाड़ी पहाड़ी होते हैं ना, वो तो बड़े आसानी से चढ़ जाते हैं, आपको बड़ी तकलीफ होती है चढ़ने में। शेरपा कहते हैं ना, वो पहली बार एवरेस्ट पे कौन चढ़ा, हाँ, एडमंड हिलरी ऐसा बोलते हैं, पर एडमंड हिलरी का सामान तो एक शेरपा ले जा रहा था, वो भी चढ़ गया,
एडमन निल्री तो ऑक्सीजन लेके चढ़ रहा था, वो शेरपा बिना ऑक्सीजन के चढ़ गया, तो अलग अलग कैपेसिटी हुई। इसका मतलब आपके ऑर्गन और आपके शरीर की कैपेसिटी अलग अलग होती है कि नहीं? तो वो कौन डिसाइड करता है ये कैसा काम करेगा? एक सॉफ्टवेयर है जिसे मनस कहते हैं। ये तीनों आपस में मिलकर काम करते हैं, सॉफ्टवेयर और आपका ऑर्गन और शरीर तीनों मिलकर काम। ये तीनों जहां मिलते हैं उसे मर्म कहते हैं। तो दांतों में दर्द है किसी को? अभी है दांतों में दर्द किसी को? तो एक काम करें, मैं आपको बता रहा हूं मैजिक ट्रीटमेंट, बता रहा हूं मैजिक ट्रीटमेंट, बता रहा हूं। ये जो जॉ लाइन है ना यहां पे पीछे है ना, ये कान के नीचे जो जॉ की हड्डी है उसके पीछे अंगूठा लगा के अगर हल्का हल्का प्रेशर देंगे, रोटेशनल प्रेशर हल्का हल्का देंगे थोड़ी देर तक, 30 सेकंड तक, तो आप देखेंगे एकदम से आपके दांतों का दर्द गायब हो जाएगा। तो ऐसा हम बताते हैं, माइग्रेन है किसी को, पेन है, अगर अगर नीचे सपोज कर कीजिए कि आपके पांव का जो नर्वस सिस्टम वीक हो गया, डायबिटिक होते ना, न्यूरोपैथी हो जाता, ड्रॉप फूट, चल नहीं पाते, गालों पे क्या होता है माइस्थीनिया ग्रेविस, मसल कंट्रोल में नहीं आ रहे, लॉक जॉ, वॉइस बॉक्स का इश्यू आ गया, तो ये मर्म थेरेपी उन सब चीजों को बहुत अच्छे से एड्रेस करता है। तो ये मर्म शरीर है, मगर एक बात बताइए, मर्म शरीर तक पहुंचेंगे कैसे आप? और ये मान के चलिए मनस है ना, माइंड है, वो माइंड को कैसे पकड़ेंगे आप? दुनिया तो पूरी माइंड के पीछे पागल हो रही है ना, रोक ही नहीं पा रही। मैं बताऊं एक सेकंड में, बताऊं एक सेकंड में कैसे पकड़ लेंगे? अच्छा मुंह खोलो, जरा सोचने की कोशिश करो, ओपन योर माउथ एंड ट्राई टू थिंक, मुंह खोल के सोचने की कोशिश करें। अरे होता ही नहीं है, पकड़ लिया आपने माइंड को। आया ना? दूसरा तरीका, सामने अपने दीवार पे किसी पॉइंट, कोई छोटा सा पॉइंट या ऑब्जेक्ट, कोई वस्तु, छोटी सी वस्तु या पॉइंट को देखें। अभी देखते रहें, आईबॉल्स को नहीं हिलाना है, आंखों की पुतलियों को हिलाना नहीं है, सांस भरें, नाक से सांस लें और रोक लेंगे और देखते रहें इस पॉइंट को। अब सोचने की कोशिश करें, अरे आंखों को नहीं हिलाना, आईबॉल्स को नहीं हिलाना, बिना हिलाए सोचने की कोशिश करो, नहीं सोच पाएंगे आप। पकड़ लिया आपने माइंड को, मनस को पकड़ लिया आपने। अगर मनस को पकड़ना है, माइंड को पकड़ना है, तो कैसे पकड़ेंगे? ब्रेथ होल्ड करके, हाँ या ना। तो अगर मर्म तक पहुंचना, क्योंकि उसमें माइंड इन्वॉल्व है, तो मर्म तक कैसे पहुंचेंगे? ब्रेथ होल्ड करके। और कोई तरीका नहीं है आपके पास में? दिमाग अगर गलत चले तो आपके ऑर्गन्स ठीक से काम नहीं करते और बीमारी आ जाती है शरीर में, और आप लाख कोशिश करके देख लो दिमाग कंट्रोल में नहीं आएगा, जितना कंट्रोल करोगे उतना भागेगा। मैंने आपको एक मिनट में उसको रोकने का तरीका बता दिया, आप लोग सही दिशा में देखेंगे तो सही सॉल्यूशन निकलेगा। क्या हुआ? मर्म शरीर। फिर आगे चले, दोष शरीर। दोष कैसे? आपने कुछ सुना होगा ऐसा, वात पित्त कफ, आयुर्वेद आजकल फेमस होता जा रहा है ना, तो ये वर्ड तो बहुत मार्केटेड वर्ड है, बहुत मार्केटिंग हो गई ना इस वर्ड की, वात पित्त कफ। मालूम किसी को हो चाहे नहीं हो, मगर फेमस तो जरूर हो गया है ना। तो वात पित्त कफ ये बैलेंसिंग मैकेनिज्म है आपके बॉडी का, आपके शरीर को बैलेंस करने के लिए ये वात पित्त कफ जो है काम करते हैं। वो गुड़िया देखी आपने जिसमें हवा भरी होती है और ऐसे खड़ी होती है, उसको मारो नीचे जाएगी फिर वापस आ जाएगी, नीचे जाएगी फिर वापस आ जाएगी, है ना, नीचे भारी होता है उसका, बैलेंसिंग फैक्टर बना हुआ है नीचे एक। तो वैसे ही आपके शरीर में बैलेंसिंग फैक्टर है ये वात पित्त कफ, ठीक है, वात पित्त कफ बैलेंसिंग फैक्टर है। अच्छा एक बात बताइए, शरीर में गर्मी ज्यादा हो गई तो हम यूजुअली क्या कहते हैं? पित्त बढ़ गया, आए ना, मुंह पे दाने आ जाते हैं, होठों जीभ पे छाले आ जाते हैं, क्या हुआ? पित्त बढ़ गया। ऐसा करते हैं ना, गर्मी बढ़ गई तो पित्त बढ़ गया। तो एक बात बताइए, गर्मी बढ़ाने का तरीका क्या था?
अभी पीछे किया ना, सांस रोक लो, हिलो मत, गर्मी बढ़ जाएगी। और ठंडा करने का तरीका क्या हो, दांतों के बीच में से हवा खींचो और थोड़ा रोक लो, ठंडा हो जाएगा शरीर, रोक लो और इस तरीके से करते जाओ। फिर नाक से एक्सहेल कर देना, फिर दांत से खींचो, रोक लो, नाक से एक्सहेल कर देना, 5 मिनट करो उसे, देखना एकदम ठंडा हो जाएगा शरीर। तो सांस रोक के आप गर्मी बढ़ा देते हो, सांस रोक के आप गर्मी कम कर देते हो। तो वात पित्त कफ को भी अगर आपने बैलेंस करना है, और देखिए जिनका वेट ज्यादा है, एक बात बताऊं, वेट कम करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, कुंभक बहुत फास्ट होता है वेट कम, बिना नुकसान किए, बिना नुकसान के, खाने खाना भी कम नहीं करना। और तरीके से वेट कम करेंगे ना, शरीर को नुकसान हो जाता है। ये तरीका बिना नुकसान के वेट कम करने का है, सभी का वेट बैलेंस हो जाएगा। कफ, कफ तीसरी फैक्टर की बात कर रहा हूं मैं, वात पित्त कफ, इसको भी कंट्रोल करना है तो कैसे करना है, आपको अलग अलग तरीके से सांस को रोकना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू योर प्रॉब्लम, है ना। हम यही कस्टमाइज करते हैं, ये क्या है, दोष शरीर। आप अभी क्या करते हो, कोई दवाई कोई जड़ी बूटी खा के बैलेंस करने की कोशिश करते हो ना वात पित्त कफ को, वो इतना इफेक्टिव नहीं होता, वो थोड़ा काम करता है मगर बिल्कुल ही आपको अंदर से स्ट्रांग नहीं कर देगा, ठीक है। दोष शरीर, सेकंड लास्ट गर्भ शरीर, गर्भ शरीर। आदत होती है ना लोगों को, आदत होती है ना, कई बार लोग आदत के कारण कुछ ऐसा काम कर जाते हैं जिससे शरीर को नुकसान हो जाता है, आया ना, किसी को कुछ मीठा खाने की आदत सी पड़ गई, कोई ऐसी गुस्सा करने की आदत सी पड़ गई, या ऐसा कुछ भी आदत शरीर को पड़ जाती है ना, तो उसके कारण भी हम शरीर का नुकसान कर जाते हैं। जैसे हम आदत पड़ा देते पांव को हिलाना, है ना, आप लोग भी बैठे हैं तो कोई ना कोई हिला रहा होगा पांव को, हाँ है ना, आदत डाल देते हैं ना शरीर को किसी ना कुछ है। कुछ लोग ऐसे ऐसे करते रहते हैं, हाथों की उंगलियां मरोड़ते रहते हैं, दांत बीजते रहते हैं, कसकसाते रहते हैं दांत, हाँ या ना, इसे कहते हैं संस्कार। दिस इज व्हाट इज कॉल्ड संस्कार। रत्ना जी, हाँ, तो इसे कहते हैं संस्कार। इसे एक और चीज, जब आप आदत पाल लेते हैं ना, तो वही आदतें वही क्वालिटीज आपके आगे की जनरेशन को भी ट्रांसफर होता, संस्कार ही ट्रांसफर होता। इसी का एक छोटा सा पार्ट है जिसे हम जेनेटिक्स कहते हैं, जीन्स कहते हैं। आपको डॉक्टर ऐसे बोलते हुए भी मिलेंगे, अरे आपके तो जेनेटिक्स में ही है, आप कुछ नहीं कर सकते, रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया, आपके जेनेटिक्स में है, कुछ नहीं कर सकते, दर्द कम करते जाओ। तो मैं आपको तरीका बता रहा हूं जेनेटिक्स को चेंज करने का। हमारे पास में लोग आते हैं 20 साल से दारू पी रहे हैं, अब आदत नहीं जा रही, नुकसान हो रहा है, और 10 दिन कुंभक करने के बाद कहते हैं कि भाई हमें पीने की इच्छा नहीं हो रही, क्या किया, आपने तो जेनेटिक्स चेंज कर दिया। हमारे यहाँ पे ऐसे बंदे आते हैं जो डायबिटिक होते हैं, हाइपोथायराइड होता है, कैंसर के केसेस होते हैं, और वो फिर दवाई लेना छोड़ देते हैं, उनको जरूरत ही नहीं, ब्लड प्रेशर ठीक हो जाता, क्या किया आपने, जेनेटिक्स ठीक कर दिया ना, जेनेटिक्स ठीक कर दिया। ये आप कुंभक से ही कर सकते हैं, देयर इज नो अदर वे। सो आजकल साइंस भी बोलने लग गया है इसको ठीक, जेनेटिक्स को बदला जा सकता है, 99% बदला जा सकता है, मगर हमें ये नहीं मालूम कि कैसे बदले, वो स्टेम सेल्स की तरफ में जा रहे हैं, हमारे पास में उससे पावरफुल तरीका, स्टेम सेल्स नुकसान कर सकता है, ये कभी नुकसान नहीं करेगा और उससे ज्यादा पावरफुल है। गर्भ शरीर, इसे गर्भ शरीर कहा जाता है। देन सृष्टि शरीर, सृष्टि शरीर आपका शरीर बाहर के साथ में किस तरीके से तालमेल बैठाता है, अगर आप उसे ठीक कर लेंगे तो बहुत आराम से आप प्रॉब्लम से निकल सकते हैं और इंश्योर कर सकते हैं, पक्का कर सकते हैं कि प्रॉब्लम नहीं। इसीलिए इस देश के अंदर कुछ चीजें सिखाई जाती थी, ट्रेनिंग दी जाती थी, इसे क्या कहते हैं, वो ट्रेनिंग को क्या कहते हैं, दिनचर्या, ऋतुचर्या, रजस्वला परिचर्या, वज्र वीर परिचर्या, गर्भिणी चर्या। आपका इंटरैक्शन एक्सटर्नल
एनवायरमेंट के साथ में कैसा भोजन, सावन के महीने में कहते हैं ना भारी चीज नहीं खाना चाहिए, मांस मच्छी नहीं खाओ, ना ये एथिक्स की बात नहीं है। डाइजेशन कमजोर होता है क्योंकि सन नहीं है ना, सूर्य का रोशनी नहीं पहुंच रही तो डाइजेशन कमजोर होता है। ये ऋतु चल रहा है, इसमें और भी बहुत सारी चीजें हैं, आपको मालूम होना चाहिए ये सब अच्छे से जीने के लिए, पर वो आपकी ट्रेनिंग नहीं मिल रही इन सब चीजों में। तो सृष्टि शरीर, कैसा आपका शरीर इंटरेक्ट करेगा बाहर के फोर्सेस के साथ, ये आठ शरीर बता दिया मैंने आपको, आठ लेवल पे प्रॉब्लम होती है तब जाके आपको एक जॉइंट पेन आता है। आठ लेवल पे प्रॉब्लम करते हैं आप तब जाके एक जॉइंट प्रॉब्लम आता है, तो ट्रीटमेंट भी एक तरीके से नहीं होगा, आठ लेवल पे काम करना पड़ेगा तब जाके ट्रीटमेंट होगा। यही हम अपने क्लास में करा, इसी को अष्टांग चिकित्सा कह रहे हैं। आठ लेवल पे काम करते हैं और आप देखेंगे कि ये प्रॉब्लम जड़ से निकल जाएगी। आपको शरीर को इस्तेमाल करने में ऐसे लगेगा जैसे जवानी में इस्तेमाल कर रहे थे, अगर उम्र हो गई तो इस तरीके का हमें शरीर, ये एट लेवल्स पे जब ट्रीटमेंट करेंगे तब जाके ठीक होगा। तो अष्टांग चिकित्सा 9 हफ्ते का प्रोग्राम होता है, ये 9 वीक्स का प्रोग्राम होता है और 3 फेजेस में होता है। 3-3 हफ्ते के 3 फेज में हम आपको कुछ चीजें सिखाते हैं जो आप अपने लाइफस्टाइल में डाल लेंगे, और उसके बाद आप देखेंगे केवल ये आपके जॉइंट की प्रॉब्लम नहीं, साइकोलॉजी की प्रॉब्लम, अंदर से डिजीज, ऑर्गन की प्रॉब्लम, ये सभी को ठीक करता जाएगा। लेकिन सबके लिए एक प्रोग्राम नहीं होता, सबके लिए एक चीज नहीं सिखाते, सबको शुरुआत में एक चीज है, उसके बाद उसको चेंज कर दिया जाता है अकॉर्डिंग टू देयर डायग्नोसिस। इसे प्राण शक्ति डायग्नोसिस कहते हैं। इसमें हमें पता चल जाता है कि कौन से फोर्सेस आपके अंदर वीक हो गए हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, एंड देन वी डिजाइन अ कुंभक थेरेपी। 5 चीज आपके ऊपर काम करते हैं 5 तरीके से। फर्स्ट थिंग इज अंगन्यास सिखाते हैं आपको, समथिंग कॉल्ड एज अंगन्यास। ये अष्टांग चिकित्सा कैसे डिलीवर करते हैं, अंगन्यास मर्म विन्यास। शरीर में किसी भी ज्वाइंट को एक तरीके से रोटेट करना पड़ता है विद द हेल्प ऑफ योर ब्रेथ मूवमेंट, तो उस पर एक असर आता है, इनवर्गरेशन होता है, एक्टिवेशन होता है, मर्म विन्यास। फिर हठ कुंभक, आपकी बॉडी को एक पोजीशन देने के बाद में एक तरीके से सांस को रोका जाता है, जिससे कि जो पर्टिकुलर जॉइंट आपका प्रॉब्लम आ गया वो तो होगा ही ठीक, मगर आपके बाकी सारे शरीर के ज्वाइंट्स को मजबूती मिलेगी, हठ कुंभक। फिर कुंभक थेरेपी, डायग्नोसिस करके एक कुंभक थेरेपी देंगे जिसके लिए आपके जो वीक फैक्टर्स हैं अंदर वो स्ट्रांग होते जाए, और उसके बाद में चर्या, जैसे मैंने बताया चर्या आपको बताया जाएगा, आपको बहुत चीजों के बारे में बताया जाएगा, जैसे चर्या में मसाज भी आता है, क्या शरीर पे इस्तेमाल करना है क्या नहीं, अभिषेक कहते हैं इसको, आपको मालूम है अभिषेक, शरीर पे क्या इस्तेमाल करना है क्या नहीं, कौन सा ऑयल इस्तेमाल करना है, कैसे इस्तेमाल करना है, ठीक है। फिर किस तरीके का भोजन, किस मौसम में, फीमेल्स के लिए हाउ टू कंडक्ट देयर मेंस्ट्रुअल साइकिल, रजस वाला पीरियड को कैसे कंडक्ट करना है ताकि प्रॉब्लम नहीं आए। आजकल यंगस्टर्स में और इवन ओल्ड एज में मेंस्ट्रुअल रिलेटेड इश्यूज बहुत बढ़ रहे हैं फीमेल्स, नॉट ओनली मेंस्ट्रुअल रिलेटेड इश्यूज, फर्टिलिटी रिलेटेड इश्यूज बहुत आ रही हैं, इनफर्टिलिटी बढ़ रही है, तो उसको अगर रजस वाला परिचर्या आप ठीक से करेंगे तो वो चीज हैंडल होती है। इसके अलावा आपको कुछ और बड़े सीक्रेट काइंड ऑफ रस औषधियों के बारे में हम सजेस्ट करेंगे, दे आर नॉट कंपल्सरी, दे आर सजेस्टिव, वी विल सजेस्ट यू। ये कुछ परंपराओं में आ रही हैं, इसको हम रिवाइव करना चाहते हैं, हम केमिकल दवाइयों की जगह हम रस औषधियों का इस्तेमाल करना चाहते हैं जो कि वैसे ही पेन खत्म करती है मगर वो नुकसान नहीं करती, आपको और मजबूत करती है। तो ये धीरे धीरे करके इस पे बहुत काम चल रहा है इस वक्त में, और जैसे जैसे नए नए, अभी भी पेन किलर हमारे पास में बहुत कमाल का है जो आप केमिकल की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर दे आर सजेस्टिव, वो हम आप प्रोग्राम में आएंगे ना तो सजेस्ट करेंगे आपको, वो आपकी चॉइस होगी अगर आप करना चाहें। तो 5 लेवल हो गए, अंगन्यास, मर्म विन्यास, हठ कुंभक, कुंभक थेरेपी और चर्या, ये इसके थ्रू आपके आपकी अष्टांग चिकित्सा होती है। 9 हफ्ते का कोर्स, ये जरूरी नहीं है कि आप, जैसे अभी किसी ने पूछा था अगर मिस कर गए तो क्या होगा, हफ्ते में 2 ही क्लास होगी,
एक मेन क्लास, एक प्रैक्टिस सेशन, मेन सेशन, प्रैक्टिस सेशन, लर्निंग सेशन एंड प्रैक्टिस सेशन। आपको वीडियो जो है प्रैक्टिसेस का हमेशा मिलेगा, वो हमेशा आपके पास में रहेगा, इंस्ट्रक्शन हमेशा आपके पास में रहेंगे, सपोर्ट, मेंटर सपोर्ट हमेशा आपके पास में। एनी टाइम यू कैन आस्क इन अ व्हाट्सएप ग्रुप कि ये हो रहा है, वो हो रहा है, ये करना है, कैसे करना है, क्या करना है, वो दिन भर का सपोर्ट हमेशा के लिए आपको सपोर्ट रहेगा। वीडियो कभी भी आप देख सकते हैं, रिकॉर्डिंग मिलती है आपको जब जैसे ही क्लास होती है, क्लास की रिकॉर्डिंग हमेशा आपके पास में रहती है, आपने मिस किया तो आप देख सकते हैं वापस और प्रैक्टिस। लेकिन थोड़ा कमिटमेंट चाहिए। देखिए स्टार्ट कुछ करना है ना, थोड़ा कमिटमेंट के साथ स्टार्ट कीजिए। आप 9 हफ्ते के अंदर अपने आप को 100% बदल सकते हैं, एक नया जीवन पा सकते हैं इन 9 हफ्तों में, मगर कमिटमेंट चाहिए। अगर थोड़ा कमिटेड रहेंगे ना, ये ना बॉडी आपकी सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसको ठीक रखिए, सारी दुनिया इसी पे चल रही है, ये खत्म तो कुछ भी नहीं है। तो इसके लिए थोड़ा कमिटमेंट चाहिए। टेल बोन पेन, सारे वी आर टॉकिंग अबाउट न्यूरो मस्कुलो स्केलेटल प्रॉब्लम्स, नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम, नर्वस सिस्टम और मसल की प्रॉब्लम, नर्वस सिस्टम मसल और बोन की प्रॉब्लम, या वाइस वर्सा कर लो, बोन की प्रॉब्लम बोन और मसल की प्रॉब्लम, बोन मसल एंड नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम। तो उसमें उससे रिलेटेड जो भी चीज है उसके लिए ये प्रोग्राम है। बट एक चीज मैं आपको बताऊं, आइडियाज पे सॉल्यूशन नहीं मिलता है। आपका जो भी आइडिया बना लिया ना, थोड़ा सा खुला रखें अपने आप। मैं बता रहा हूं कि आप ज्यादा समझदार हैं, इफ यू डू द राइट थिंग्स सॉल्यूशन विल हैपन, सही चीज होगी। आइडिया पे चीज नहीं होती, दर्द खत्म करके दर्द नहीं जाता हमेशा के लिए, थोड़ी देर के लिए खत्म हो जाएगा और प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। तो कुछ ना कुछ तो जरूर करना चाहिए हमें, जिससे हमारा शरीर ये 8 लेवल पे मजबूत हो जाए, ये जरूर करना चाहिए आप, तभी सॉल्यूशन मिलेगा। बाकी ऑपरेशन करना तो बहुत आसान है ना, काट पीट के ऑपरेशन कर दिया, मगर कितने लोगों को सॉल्यूशन मिलता है ऑपरेशन से, और आप अपने शरीर का एक हिस्सा खो भी देते हैं। इन्फ्लेमेशन, चंदा जी इन्फ्लेमेशन तो बहुत आसानी से क्योर हो जाता है। देखिए मैंने बताया इन्फ्लेमेशन किस वजह से हो रहा है, क्योंकि आपका डाइजेशन और लिवर फंक्शन ठीक नहीं होता, या ब्रूज होगा, यही चोट लगी है तो इन्फ्लेमेशन हो सकता है। एक और चीज होती है जिसे हम कहते हैं, आजकल बहुत ज्यादा ये चर्चा में है, क्योंकि आप लोग वो कौन कौन सी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हैं ना, वो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, फेसबुक यूनिवर्सिटी, बहुत सारी यूनिवर्सिटी चल रही है ना आजकल, वहां पे ऐसा बहुत सारे चीजें आती हैं, आती है ना, जैसे एसिडिक एनवायरनमेंट हो गया, किसी ने कैंसर की बात की थी तो आपको मालूम है एसिडिक एनवायरनमेंट होगा, एलोपीसिया, हेयर लॉस, तो देखो कैसे रोकेंगे, वी कांट गो इनटू द डिटेल ऑफ हाउ इट कैन बी रिवर्स। बट आपको मैं एक बात बताऊं कि अगर आपके स्कैल्प पे न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिशन, वाटर ये नहीं पहुंच पाएगा तो पतले होके बाल गिर जाएंगे। ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म सही करेंगे तो ठीक हो जाएगा। किचन का सिंक ब्लॉक हो गया, क्या करते हैं, प्रेशर लगाते हैं ना खोलने के लिए, तो ट्रांसपोर्टेशन वीक हो गया तो अंदर प्रेशर लगाना पड़ेगा। कुंभक क्या करता है, अंदर की ओर प्रेशर लगाता है, उससे ठीक होगा। सो एसिडिक एनवायरनमेंट की बात कर रहे थे, इन्फ्लेमेशन क्यों होगा, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक नहीं है, लिवर फंक्शन ठीक नहीं है, या फिर डिटॉक्स ठीक नहीं है, है ना, लिम्फेटिक सिस्टम ठीक नहीं है, लिम्फ ठीक नहीं है। अगर शरीर में कहीं पे कोई चीज जमा हो रही है, वहां निकालना है तो क्या करते हैं, अगर एक फुंसी निकल गई उसका पस निकालना है तो क्या करते हैं, आप प्रेशर डालते हैं ना उसके ऊपर, तो अंदरूनी प्रेशर अगर आप बनाएंगे ना तो लिम्फेटिक सिस्टम मूवमेंट चालू हो जाता, उससे आपका इन्फ्लेमेशन ठीक हो सकता है। यूरिक एसिड बढ़ रहा है ना आजकल, यूरिक एसिड आपने सुना होगा, यूरिक एसिड बढ़ जाता है, किडनी पे असर है, किडनी सफाई नहीं कर रहा ठीक से, तो किडनी को साफ करने के लिए क्या करेंगे, आपके अंदर एक वो जूड़ा होता है ना, स्पंज होता है ना, किचन वाइप की तरह भी इस्तेमाल करते हैं, पानी में डालो सोख लेता है। अब पानी कैसे निकालोगे, निचोड़ते हो ना भाई, अंदर की चीज को निचोड़ेंगे कैसे, प्रेशर लगा के तो निचोड़ेंगे, अंदर प्रेशर कैसे लगाएंगे, कुंभक से, और कोई तरीका है, और कोई तरीका नहीं है। तो आपको बहुत सिंपलिस्टिक तरीके से मैं बता रहा हूं, हाउ कैन इट बी क्योर्ड।
psoriasis, yes, psoriasis may need some other supportive thing also. Psoriasis से निकल सकते हैं आप, but वो program join करेंगे तो अगर आपको issue psoriasis के अलावा joint का भी issue है तो आप आए, अदरवाइज अलग से बात करें, है ना। अपन नंबर छोड़ दें psoriasis लेके। लिवर इंप्रूवमेंट I've told you कि लिवर की तरफ में ट्रिगर कैसे किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल एक रेशियो में अगर आप इनहेल होल्ड एक्सहेल होल्ड करेंगे ना तो द ट्रिगर गोज टू द लिवर। सो इफ द रेशियो इज लाइक 1:1:4:2 देन इट विल इंपैक्ट योर लिवर। अब बताएं ये सब चीज इतना डिटेल में कैसे बताएं वेबिनार के अंदर। इफ यू कम टू द क्लास यू विल गेट अ सोल्यूशन, वरना तो सोल्यूशन ऐसे नहीं होता है। वी विल हैव टू डायग्नोज यू, आपका डायग्नोसिस करना पड़ेगा कि लिवर पे इंपैक्ट क्यों आ रहा है, कौन सा फोर्स वीक हो गया है ना। फिर डायग्नोसिस के हिसाब से आपका डिजाइन किया जाएगा थेरेपी, है ना। अष्टांग चिकित्सा आपके डायग्नोसिस के हिसाब से कस्टमाइज की। माइग्रेन प्रॉब्लम, यस विल गिव यू मेथड्स टू कम आउट ऑफ माइग्रेन। ओके हाउ मच इज द फी, सो आई विल स्टॉप हियर, है ना। और क्वेश्चन बाद में लेते हैं, ठीक है, थोड़ी देर के बाद में और क्वेश्चन लेंगे। आप जो क्वेश्चन पूछिए आप चैट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, बाद में अनम्यूट करके भी पूछेंगे। तो अभी थोड़ा बता दें प्रोग्राम के बारे में, राइट भाई, प्रोग्राम के बारे में तो पता करना चाहिए आपको। ओके सो आई विल स्टॉप हियर, यहाँ पे मैं रुकूंगा, आपको बताते हैं अभी, हाँ टीम बताएगी आप। थैंक यू सो मच राजीव जी, ओवर टू अनिल जी हु विल शेयर द प्रोग्राम डिटेल्स विद अस। नमस्कार, आर यू एबल टू लिसन टू मी? ओके, गिव मी सम टाइम एंड आई विल शेयर ऑल द डिटेल्स। आई जस्ट लेट मी शेयर माय स्क्रीन विद यू, गिव मी अ सेकंड। आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं? Are you able to see my screen? Yes, sir. Look, Kara out likha ho kya? All right. So the program, like Swamiji told you just now, the program duration is 9 weeks, and there will be 2 live classes per week. 1 learning class in which you'll be taught all the exercises on the kriyas, and in the same week there'll be a practice class. Whatever you learned, you'll be practicing along with Rachna ji. She'll be observing you and giving you guidelines and telling you whether you're doing it correctly or not. Now, based on your Pran Shakti diagnosis, the diagnosis which Swamiji talked about, it's the root cause determination diagnosis, which means that first of all, we need to know about you. There'll be a non-medical diagnosis. यहाँ पे कोई मेडिकल डायग्नोसिस नहीं होगा, इट बी अ नॉन मेडिकल डायग्नोसिस। एक फॉर्म आपको दिया जाएगा ऑनलाइन विच यू हैव टू फिल, देर विल बी सम एक्सपेरिमेंट्स विच यू विल बी डूइंग ऑन योर बॉडी एंड देन ऑब्जर्व ऑल द रिकॉर्डिंग्स यू विल बी पुटिंग इन दैट फॉर्म। वंस वी रिसीव दैट फॉर्म इट विल बी एनालाइज्ड एंड आफ्टर दैट बेस्ड ऑन दैट एनालिसिस यू विल बी पुट इनटू आइदर ऑफ द 3 modules, either M1, M2 or M3, depending on the results that we get out of the diagnosis form, the Pran Shakti diagnosis. Each module duration is 21 days, means 3 weeks. So 3 weeks, 3 weeks and 3 weeks makes the complete program for 9 weeks. Swamiji just told a lot about all these shariras. These will have to be balanced through all the in the three the 9 weeks of the total program duration. All the balancing has to be done of the complete musculoskeletal system. So all these, I'll share this handout with all of you in the WhatsApp group also and here also after the webinar. Now, how the program works? The first step would be to pay the payment, make the payment for the program.
then you'll get the pran shakti diagnosis form. After you submit the diagnosis form, then based on the diagnosis, you'll be admitted into any of the three modules, M1, M2, M3. Now, let's talk about the program fee. The program fee is 7,500, which includes all the three modules. Okay. But there's a discount here, since you've given so much time here, you sat so patiently. So there's a webinar special pricing of 6,500 for the complete program. Now, there's further discount here. If you pay by 12:30 p.m. tomorrow, you get it, the whole program, for 5,500 only. That's an early bird offer for people who can take action very fast. This is for those people. When are the classes starting? 6th September, 7th and 8th. Now, you must be wondering why three dates. Because like I told you, there are three modules, M1, M2 or M3. So based on your diagnosis, you'll be joining any of the three. But ultimately, you'll be doing all the three modules. You'll be completing all the three modules. For example, let's say you join M2. So you'll complete M2, then M3, and then M1. So everybody starts with a different module. They start with different module, but ultimately they complete all the three modules. And that will all depend on the pran shakti diagnosis. These are the payment details. You don't need to note them down. We'll share them with you in the chat box also. That's about the program. Now, one thing that I'd like to discuss or like to let you know is a lot of people who join the courses or who come across our program, many think that this is a very low fee. Many think that it's a very high fee. Okay. So I don't have to say anything to them who think that it's a very low fee. But for people who think it's a high fee, let me just put things in the right perspective. See, this is not something where you are going to a therapist, physiotherapist or a doctor. They are giving a massage or doing kriyas on you and you don't know what they did. This is a program to teach you, which means if you'd learn it once, it remains throughout your life. So whenever you are in pain, you know how to treat yourself instead of depending on somebody else who won't tell you why he's doing that particular exercise on you, why he's doing that particular massage on you. So you become your own self-sufficient person to go to. You're the best person to go to yourself because you've learned what to do. So if something is taught to you and it takes 9 weeks of time, so if you just calculate what you pay to the physiotherapist, to doctor's fees, medicine and everything, I won't go into the details. I just wanted to give this message that this is something that will remain throughout your life with you. You can treat yourself, and that's what better can it be? I mean, if you just think about it. So I'll post the program headout in the chat and the WhatsApp group. And now I think it's time for question answer session. You can unmute yourself and say your question, or you can just type in the chat box. Namaste. Sir, can I ask the question? This is Abhinaya. Yes. Abhinaya, go ahead. Yeah, sir, I have been experiencing this left side hip pain and lower back pain for like almost more than 3 years. And I have been to like a lot of physiotherapies and MRIs, everything done. So would this program help me? And because I seriously want to cure this thing. So I don't know. I mean, MRI. You can. Yes. Looking at you, I can say you are too much serious about it. And everybody should be serious about their pains. Because pain do not go by taking painkillers, and it keeps on increasing. The imbalance keeps on increasing. So this is the program for you, people like you and other people who want to come out of pain, who want to really experience life in the best possible way without pain and with the kind of strength they experienced their life earlier. Yes, yeah.
will be able to come out of. Because I did 2 half marathons back to back, and I don't know, I had this imbalance in my body, and I overused my body, and now with this pain, and I am a firm believer of a holistic health and our tradition, and I have been following you for like past 4 months, and I was waiting for this program because you have program for diabetes, thyroid, and I attended your BP seminar webinar. So at that time I asked, because I was not meant for that program because I don't have those conditions, but I have this pain, I want to come out of it. So and in those webinars, people demand different kinds of things, and I said we will start something for the structure, and soon we will be starting something for kids also. This was my request also, because I had put this request in the group, if some program then I would like to join. Thankfully it is coming. if you have run marathons, then I want you to run it again. Right? Yeah, come yeah. out and of your come of out of your pain. I don't want to live with this injury lifelong. I have actually destroyed my whole body. I was a sports person, and every I know, I have read about you, broken. Sir, a lot. I have read about you. You were a cricket player, and now you train Shikhar Dhawan, and everybody. I've read everything about you. So I just want to experience whatever you are teaching. Please do that. It will be life-changing experience for you. Awesome. And other thing is, sir, when on what days these courses would be? I have the question, because I'm a working woman, so and timing and all would help. I mean, if the course coordinators can guide us on that. Yes, surely we'll guide. Yes. So our timing, Yes, ma'am, we will write it in the chat box, and the details are sent in the chat also. Abha, okay. Ma'am has a question that can neuropathy be solved? Yes, I have already told. We have cases, paralytic cases, where they regain their... Just a minute. My network is fluctuating. So we have a paralysis where the person regained the sensation by almost like more than 95%. Drop foot cases became fine. Myasthenia gravis became fine. Locked jaws became fine. And things like that. Lot of cases are now where any kind of neuromuscular kind of a problem, people have been able to come out of that. Okay, Swamiji, can I ask you a question? I'm Sarita. Yeah, please go ahead. And I am at the end of my life now, and I'm suffering. I've been a very active person, swimming and doing all kinds of things, dancing and enjoying life, and a gardener and everything. Now I'm 76 years old, and I am suffering from severe spondylitis, which I don't know how to handle. And I know this is, I may have a year to live, 2 years or 3 years, I don't know how many, as the Lord wills. You will not go till end of your 80s. Don't worry about that. No, I'm not worried. And you can live your life in the same with the same intensity as you were living. The only thing is you'll have to work with your body, because this is something. If you work with your body properly, it stays with you vibrant till the end of life. Otherwise, it starts deteriorating. That's what I have been telling. Yes. You need to revive certain aspects within the body which creates which keeps it well, keeps it balanced. So Ashtangatika is about that. And this is for everyone. Like, there are certain things which are so easy, you can do it sitting. There are certain movements also in this. But eventually, everybody will be able to do that. And this thing that they'll see, the body opens up and it wants to, people want to do things, a lot of things. And it rejuvenates your body altogether. It will take different amount of time for different people. This is needed to be understood by everyone. This is not a magic pill. You eat a pill, pain is gone. No. That doesn't work. That doesn't help also. So it takes different amount of time for different people to completely transform themselves. For some people, I've said,
In 9 weeks, most of the people will be able to transform themselves largely, to a large extent. But for some people, it might need a little more than that, 3 months, 6 months. But tell me, even if in 1 year you come out of all your problems, is it a bad deal? Actually, there is no other option. Even if in 1 year, if you are able to come out of all the problem, it's a good deal. One should take it when there is no other option available. So, Sarita ji, you will live very, very long. You are still not old. Don't say you are in the end stage of your life. You will still live very, very long and a very, very healthy life. The only thing is, you need to do something about it. Take little responsibility and charge of your body and work upon it. Give a little time, work upon it, and you'll see it'll stay with you till the end of life, healthy and strong. Sangeeta, thank you. Sangeeta ma'am has a question that will it solve other problems other than knee pain? Yes, it'll solve. It'll help you in almost all the problems. But if you have some kind of a chronic issue, for example, if you have diabetes, it'll help you with diabetes, but it'll not. We are not curing diabetes. We are not targeting diabetes as such. So if it helps you and you have diabetes, I'm just giving you an example. If you have diabetes, then after getting help through this, you can also attend the diabetic program and help yourself come out of that also completely. I'm talking about the normal problems like varicose veins or this program itself will help you with all those things. It will take you out of all those problems, not just one particular issue, but all. That is why there are three modules, and you are supposed to go through all the three modules. So it is not you just join the module where you start with your problem wala module, and where whatever your problem is, you start with that module and also complete the other modules. So the whole program will work upon every aspect of you. It is not just addressing just one aspect or one problem, but it will address every aspect of you. That is why we are saying Ashtanga Chikitsa. Jab Ashtanga Chikitsa bol rahe hain to kya bol rahe hain? We work upon all the levels. I have a special issue. Like in my left knee, I have been diagnosed as a cyst in my knee, which is filled with water, and that has to be taken out with needle. So instead of going for that procedure, can I rely on this particular treatment? Yes, you can rely on this. It will push the water out of that area. You just have to write your problem in the diagnosis form. There is a column where you write your problem, and then we give you special methods to address those problems also in the program. And this will. Hello. Your voice is not clear, like it's breaking. Okay, now is it now? Still sinking a little bit. Yeah, I think my network is fluctuating. Yeah. Is it audio? Deposition or any kind of deposit, particular spot in your body, out through the like water will get deposited, and it will not be pulled through needle. Not clear. I cannot hear. Basically, my issue, and I cannot hear the whatever you are speaking regarding this matter. Sangeeta ma'am, you can leave your number, and you can leave your number, and we can get back to you. Okay, fine. Yeah. Thank you. Am I audible now? Abhi awaaz aa rahi hai? हाँ, आ रही अभी आई है आ रही जी. तो मैं यही बता रहा था कि अगर कोई वाटर डिपॉजिट हो रहा है एक जगह पे,
if water is getting deposited at one place, how, if you keep pulling it out through your needle, through some kind of a syringe, it'll again get deposited there. Problem to solve nahi hua na. By pulling out water from a particular area, the problem doesn't get solved. You don't actually address the problem, why it is getting deposited at a place. So Kumbhak will address that. You will not need needles and syringes to pull out water or any other thing from any place. There are people in them, the water get deposited in lungs. Lungs mein aa jata, pneumonia ho jata. If they do Kumbhak, it will automatically go out. Wo apne aap nikal jayega. And the chances of pneumonia will actually completely go off. So this is something to be done. Ye isiliye keh rahe hain, aap andar se mazboot kijiye. सोल्यूशन वही है. कोरोना का सोल्यूशन क्या है? व्हाट इज द सोल्यूशन ऑफ कोरोना? इम्यूनिटी बढ़ाओ ना. व्हाट इज इम्यूनिटी? यही अष्टांग चिकित्सा कर रहे हैं ना, स्ट्रेंथनिंग द ऑर्गन, स्ट्रेंथनिंग द जेनेटिक, स्ट्रेंथनिंग दिस एंड दैट. आठ तरीके बता दिए आपको मैंने, आठ चीजें बता दी. अष्टांग चिकित्सा इज दैट ओनली. एक्चुअली जस्ट वन मोर थिंग, लाइक आई हैव बीन इंस्ट्रक्टेड, लाइक आई हैव टू अवॉइड स्टेयर्स ड्यू टू दिस प्रॉब्लम. So, will this program help me in that matter? Yes, yes. You will be able to climb staircases very easily and without any problem. Actually, I have to climb stairs because I'm living on the first floor. So, due to that, I have to face problem. I'm climbing stairs till 4 or 5 times in a day, per day. Uh-huh. But I can do it in a very smooth manner. Like, that is not harming me in any means, that climbing stairs. If you strengthen that area, climbing is something which will be very easy for you and not prohibited because you are getting some problem out of it. So that is the solution. Somebody said, don't climb the staircases. Kisi ka heart kamzor ho gaya, bolo, don't chalao mat heart ko. So that is not a solution. Ye koi solution thoda hai. Ab khana, digestion has become weak. Don't eat anything. Now, what is this solution? And you can't digest carbohydrate. Don't eat carbohydrate. Now, is that a solution? वो तो सोल्यूशन ही नहीं दे रहे ना. व्हाट वी आर सेइंग, डाइजेशन को इतना मजबूत कर दीजिए, पत्थर भी खाओ तो बस हजम हो जाए. यू व्हाई यू क्लाइम जस्ट वन फ्लोर, यू क्लाइम 10 फ्लोर्स एंड देर इज नो प्रॉब्लम. देर शुड नॉट बी एनी प्रॉब्लम विद यू. एंड वी हैव सम केसेस, एग्जैक्टली एक्चुअली वी हैव टेस्टिमोनियल्स ऑफ पीपल हु आर नॉट एबल टू क्लाइम स्टेयर केसेस एंड नाउ दे सेड वी क्लाइम 6th फ्लोर एंड incidentally or when I noticed my breath, it was not even labored, and for the first time in my life it was a magic for me. I said, no, it was not magic. If you strengthen yourself from within, this is how it happened, this is what it happens. Sangeeta ma'am, are you done so we can go forward with the next question? Fine. Okay, thank you so much, ma'am. Okay, Shruti ma'am has a question. Is there any cure for ankylosing spondylitis? Ankylosing spondylitis, like any kind of spondylitis, spondylosis, it is a neuromusculoskeletal issue. And what we are doing, I have already told you, neuromusculoskeletal issue. Even rheumatoid arthritis. I talked about rheumatoid. So any kind of neuromusculoskeletal issue, we are dealing with that only in this program. It will help you with spondylosis, spondylitis, ankylosing, or otherwise. This is program designed for that. Bharti ma'am asks, will this help in neuropathy due to bone cancer? It will help in neuropathy, yes, but it will help you in your bone cancer also. Yes, it will help you with the bone cancer also. See, cancer is something nobody knows why it is happening. At this point of time, the whole medical science doesn't know. No clue about cancer. And what they do, the only resort they have is, they bombard you with mustard gas, chemotherapy. Hitler ne logon ko mara na mustard gas. Why mustard gas is used for chemotherapy. So
So they only know to do chemotherapy, nothing else. At this point of time, they are doing some kind of a research with immunotherapy, which is not successful. But what happens if you take chemotherapy? You stay okay according to their diagnosis. You stay okay for some time. But what happens? Relapse. Nobody is protected from relapse. Understand this. The more chemotherapy, the faster relapse happens. So how to handle the relapse? How to delay the relapse? Or how to ensure that relapse doesn't happen? If you keep the environment balanced within you, if you keep your what you call as immunity in a balanced state, not an autoimmune disorder, how to do that? How will you impact your genetics then? How will you impact those factors? See, Ashtanga Chikitsa is one of the key factors or thing to handle that. Apart from that, yes, you start with Ashtanga Chikitsa and we also run a cancer program in case you have difficulty. If you are fine, then Ashtanga Chikitsa only will help you to balance it, balance your inner system. Okay. Devika Puri ma'am has a question. Does this require yoga asanas to be done, as I'm unable to do that because of my arthritis and pain? Yes, there will be certain movements. Not yoga asanas per se, but yes, there will be movements and stretches. There will be mudras and positioning. But we will tell you how to do it. If you don't do it, if you can't do it in one position, we'll tell you other position to do it and what compressions to use so that you are able to move the area without getting difficulty. If you use certain compression in a particular way, if you use certain massages, then it helps you to do the movement. Movement will help you come out of the problem. Yes, we will tell you to do the movement. There are other things which are not, which doesn't need movement, like Kumbhak therapy doesn't need any body movement. There are certain Anganyasa which needs a little body, hand movement only. There are Marma Vinyasa which needs a full body movement in a particular way, in a particular direction. But we'll guide you how to do it. Okay. So can I ask you, Swamiji, if I may just add that. Please. Yeah, ma'am, I've been waiting from such a long time. Can I ask you? Yes, Dharani, ma'am, let Bhumika, ma'am, finish. Then you can ask your question, please, ma'am. Yes, sure, ma'am. Swamiji, I just wanted to ask with the mudras, because of my hand and arthritis in my hands, that may be a problem. No, it will not be a problem. We will not make you do difficult mudras. We will first strengthen your fingers. So this is called as Karanyasa. Yes, yes. So Karanyasa. The first thing that you will be taught is Anganyasa. It's a part of Anganyasa. It is called as Karanyasa. So how to strengthen your fingers? This is the first thing you will be taught. Don't worry about it. Will not make you do certain things which you can't do. It is not about making something tough. Is about helping you to do something which you are not able to do. Right. Okay. So because I have a hip replaced and I have the finger problem. It is even more important for people who have gone through some kind of a replacement, because replacement is a tough thing. Your body always tries to throw a replacement and you'll have to go through a course of steroids sometimes quite often in your life, which just disturbs your whole system. So it is even more important for people who have gone through some kind of a replacement that they strengthen the other aspects which are natural to them. Uski wajah se kya hoga ki wo aap usse jhel payenge kafi samay. Okay, Dharani ma'am, you can ask your question, please. Yes, good evening, sir. Good evening, ji. Yeah, sir. It was very nice. Your session was really good. And I just want to know, like, from past 15 years, I think 15 years back, I had a whiplash injury, like a small accident. And from then, it started paining from my head and this neck until my shoulder. Like, it's been on and off. When the pain comes, it's been very severe that I'm not able to sleep even today. But it's been 15 years since then.
even after several physiotherapy or medications, it's there's no improvement. So because of that, I'm not able to do any simple yogasanas or simple exercise, anything. I'll just give you an example to make you understand how it can be helped or it can be handled. What happens usually in physiotherapy, what they do is they do some kind of a stretching or compression. Right? Tension or compression. They do those kind of things. And usually, you'll see wherever you have that movable joint, that movable joint gets impacted. But nerves in your head, because the cranium, the bones in your head do not move. Now, if you want to handle that, how to handle that? It will not get handled through physiotherapy because there is no movable joint. Physiotherapy usually focuses on a movable joint or stretching and compression. Now, through marma anganyas, what we call as anganyas, suppose you have eye muscles weak or there is some impact on a nerve which goes through this area down to your chin. Right? Now, if you inhale, hold your breath and try to move the temples clockwise from the right side and anti-clockwise from the left side like this, it will impact a certain joint and a certain marma in your facial region and cranial region. So this is something which will help you reach out to the problematic zone. If you move your head like this, it may not help. If you just move your head like this, down and up, it may not help the nerve which is getting compressed at a certain cranial part because that point is not unmovable, non-moving. So usually physiotherapy, and sometimes what happens also, if a nerve gets pulled behind at the back, if you do physiotherapy, it aggravates actually. Yes, for me, the same thing happened. Yeah. It will aggravate. Why it will aggravate? Because if a nerve has got stretched, if you further stretch it, the problem will not solve. It will further go. From there, it will go to shoulders. From there, it will travel to the elbow. And from there, to your wrist and fingers. And all. Yes, yes. So, stretching is not a solution. You are doing something opposite to what is to be done. Stretching is not a solution. Relieving is a solution. So, if you tense your hand, if a nerve has got stretched, the pain will increase rather than decreasing. But if you just move it gently in this manner, maybe the nerve which has got pulled will get relieved. So, it is not about stretching. It is about relieving in a particular way. That is what anganyasa is. Wherever you can't, your movement cannot reach. Okay. At certain point, with a certain kind of movement, with a certain kind of breath hold, we can actually address that. And they said the muscle is compressed over there, this part, and I have to do that, as you said, these exercises to strengthen the muscles over here. But you are not addressing the exact point. Yeah. You are not addressing the exact point because we don't know how to address that. Yes. So this marma movement actually will address the exact point. Okay. And sir, does this program require to do some diets and all? Because I am very bad in following diets. Everybody is bad in following diet regime. The thing is, we will not give you any diet plan. We will just tell you certain diet suggestions. Okay. Like I said, Ritu Charya, which season, what? And what taste to be dominant in which season, how should you eat, those kind of stuff, not what should you eat. Oh, you can have anything. And sir, migraine problem also can be... Yes, I've already told that migraine can be easily addressed. There are many people who have come out of their migraine. Yeah, because I keep getting it very often. But it will take time. Migraine is an imbalance of your body. If you are a little committed towards yourself, it will happen fast. Otherwise, it will take a little time. But yes, you can come out of it completely.
And do we need to quit non-veg for this program, or the diet can be as usual? No. We don't. See, we don't tell you to eat this or that. That's why I said no diet suggestion. Okay, sir. We just tell you to how to cook that so that it doesn't disturb your system. Okay, in a simplistic term, how to make it easy on your body, that we will tell. Okay. Thank you so much. Thank you. Hello. So Hansa ma'am has been waiting for quite a long time. Hansa ma'am, you can ask your question. Yeah. हेलो हाँ जी हेलो सर मैंने आपका थायराइड रिवर्सल लिया है तो इसमें एडिंग होगा कि मेरे को ठीक है उसी में आगे किस चीज के लिए थायराइड रिवर्सल दिया है पर नहीं नहीं थायराइड नहीं अभी अभी शरीर पे क्या तकलीफ है जॉइंट में तकलीफ है क्या तो नी पेन है और नाक में जो तकलीफ है पहले भी मैंने बताया था कि मेरे को टर्बाइन है एक नाम तो बंद ही रहता है तो मेरे को कुंभक करने को भी बहुत तकलीफ होती है हाँ। तो आप उसके साथ में इसको कर लो ये अच्छा रहेगा आपके लिए शरीर पे असर करेगा वो तो कर ही रहे हैं ना आप हाँ वो तो कर रहे हैं वो तो कर रहे हैं ना उसके साथ में इसको आप कर सकते हैं तो ये बाद में भी होगा क्योंकि अभी हमारा पॉल्यूशन आ रहा है तो आपका टाइम सूट नहीं हो रहा है मेरे को हाँ हाँ वो बाद में भी होगा बाद में ज्वाइन कर सकते ओके थैंक यू Yes, Ritu ma'am, you can ask your question, please. Yes, thank you. Yes. Good evening, Swamiji. So, it was very heartening to note and understand the answer to Dharini ji. I have been suffering from fibromyalgia for many years now. So, it is not just a question of one joint in the body or You know how it is with fibromyalgia. Yes. The entire neuromuscular skeleton system is completely compromised. I barely have 10 to 15 good days in a month. The rest of the time, I'm practically dysfunctional because of the pain, which starts from the morning and very little of it eases. And the problem is that I have hypothyroidism since 1995, since I was barely 23 years old. And now I'm 47. And along the way, there have been many invasive procedures, surgeries, even including when I had both children also. And IBS, which has kept getting aggravated. Now, my concern is that if I do not address it at this stage of life also, and I really do not see any hope outside of what you are proposing. I was considering physiotherapy, but now you've explained that so well of what physiotherapy achieves and what this can achieve better than that. क्योंकि सर स्ट्रेचिंग से एक्चुअली मैं योगा में बिल्कुल बेसिक स्ट्रेचेस ट्राई कर रही हूँ सिर्फ रेंज ऑफ मोशन एक्सरसाइजेस कुछ भी नहीं हो रहा है कभी लगता है टेनिस एल्बो जैसी पेन हो रही है कभी लेफ्ट शोल्डर में ट्रेपेजाइटिस अनबेरेबल पेन मतलब एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी राइट हिप समटाइम्स आई एम नॉट एबल टू गेट अप समटाइम्स आई एम नॉट एबल टू लाई डाउन इन एनी कंफर्टेबल पोजिशन और वॉकिंग जो थोड़ा बहुत करते थे जिससे कि वेट लॉस हो गया था काफी अब उससे भी मतलब नीज में काफी वेयर एंड टेयर हो गया है तो अब वेट भी मतलब जो है वापस से बढ़ने लगा एंड आईबीएस इतना सीवियर है दैट कुछ भी खाओ सर वो हजम नहीं होता है मतलब वो तो आपको देख के लग रहा है कि हाउ मच पेन यू आर इन आपको देख के पता चल रहा है मगर एक बात बोलूं इट इज मोर रिलेटेड टू योर आईबीएस देन समथिंग एल्स व्हेन यू से फाइब्रोमायल्जिया आपको समझना पड़ेगा इट इज इन्फ्लेमेशन ऑफ द मसल्स ऑफ द होल बॉडी फाइब्रोमाइल्जिया होगा क्यों किसी को पहली बात समझो कि मसल्स तो हमेशा मूव करते हैं इट कीप्स ऑन मूविंग यू कीप यूजिंग योर मसल्स सो न्यूट्रिशन इज समथिंग विच इट नीड्स ऑल द टाइम उसके नए मसल सेल को बनाना है उसको अगर उसके लिए उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो बन नहीं पाएंगे एंड देन डिफिकल्टी विल हैपन अ पर्सन अभी तो आपको आईबीएस कभी किसी ने बताया But usually, if you observe yourself, your digestion was always on a weaker side. हमेशा देखेंगे तो digestion process जो हमेशा एक weaker side में हो कुछ लोगों ऐसे होता है they eat anything here and there और बस impact आ जाता है सर basic घर की दालें कुछ भी नहीं खा पाते motion sickness इतना severe कि गाड़ी में 10 मिनट का distance बर्दाश्त नहीं होता है मन करता है just to throw up तो IBS तो हमें आपका IBS 100% पहले ठीक करना होगा और वो ठीक हो जाएगा लेट मी टेल यू दैट
आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा बिकॉज विल गो स्टेप बाय स्टेप. थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि पीपल विथ आईबीएस इज ऑल्सो वीकनेस ऑफ द नर्वस सिस्टम ओनली, क्योंकि वहां पे क्या है इंटेस्टाइनल मूवमेंट इंपैक्ट हो गया उसकी वजह से. इरिटेबल बावल सिंड्रोम जिसे हम कह रहे हैं, तो इंटेस्टाइनल मूवमेंट्स विच हैपन्स, एनी काइंड ऑफ मूवमेंट हैपन्स बिकॉज न्यूरोमस्कुलर जंक्शन वो ट्रिगर वही करता है. सो देयर इज समथिंग कॉल्ड एज इन कुंभक विज्ञान वी से नागवायु. नागवायु दोष किसी का आएगा तो उसका आईबीएस आ जाता है. If we correct that, IBS starts getting better, और वो बिल्कुल निकल जाता है. And then you'll see आपके muscles को impact आएगा and it'll become fine. अभी तो आपको पहले जो pain के लिए ही सबसे पहले कुछ करवाएंगे, so that at least you feel better, even have a little inspiration to do something upon yourself. अगर यही नहीं होगा तो वो inspiration भी नहीं आता. डे टू डे चोर्स नहीं हो पाते हैं तो बहुत ही डिस्पिरिटेड डिप्रेशन हो जाती है. एट दिस एज नॉट बीइंग एबल टू यू रियलाइज द रिस्पांसिबिलिटीज दैट वन हैज टुवर्ड्स बोथ पेरेंट्स एंड चिल्ड्रन, बहुत मुश्किल हो रहा है. मतलब ये एक तो मैं आपको अभी जो मैंने बताया भी था, एक मेथड आप जरूर करें, इसको थोड़ा करते जाएंगे, ठीक है ना. ये आप थोड़ा करें, आई एम जस्ट गिविंग यू कि आपसे करते जाएं तो सो दैट यू फील अ लिटिल रिलीफ. अभी करवाया था ना दांतों से हवा खींचनी है, थोड़ा सा, हाँ थोड़ा सा रोक के नाक से धीरे धीरे निकालना. डू इट वेरी वेरी स्लो, लॉन्ग एंड स्लो. नाकों से हवा खींचनी है, थोड़ा रोक लेना, थोड़ा रोक लेना, रोक के फिर नाक से धीरे धीरे निकालना. ऐसा करते जाओ, कभी भी कर सकते, नो कंडीशन रिक्वायर्ड. चलते फिरते उठते बैठते लेटते कभी भी करो, है ना. डोंट होल्ड फॉर लॉन्ग, जस्ट होल्ड अ लिटिल, जस्ट होल्ड अ लिटिल. अभी अगर करते जाएंगे ना तो कल तक आपको अभी भी रिलीफ मिल जाए, कल तक भी आप बहुत रिलीफ फील करें, ठीक है. इससे इंफ्लेमेशन थोड़ा थोड़ा नीचे आता है, इंफ्लेमेशन नीचे आ जाएगा. बिकॉज़ अब ऐसा हो गया कि इंफ्लेमेशन आंख तक में आने लगा है सर. आपके चेहरे पे दिख रहा है ना, चेहरे पूरा लाल दिख रहा है, आपके चेहरे पे इंफ्लेमेशन दिख रहा है. एंड सर बस एक चीज कहना चाहूंगी, मैं सिर्फ अपने लिए ये ट्राई इसलिए करना चाह रही हूँ क्योंकि आज मेरी 70 ईयर ओल्ड मदर बेड रिडन है विद पार्किंसंस एंड डीवीटी एंड ऑस्टियोआर्थराइटिस. और मुझे वाकई में यही लगता है, जैसे जो आपने जेनेटिक्स की बात करी कि कल को होना हो, दैट इज द डायरेक्शन इन विच आई एम आल्सो यू नो मूविंग इफ आई डोंट टेक केयर ऑफ माई सेल्फ एट दिस स्टेज. यस, इसीलिए प्लीज टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर बॉडी, अदरवाइज ऐसी हालत नहीं होनी चाहिए. टिल यू लिव यू शुड बी फंक्शनल. ये सबसे एक जरूरी चीज है. डोंट बी डिपेंडेंट, डोंट गेट डिपेंडेंट ऑन एनी बडी. यू थिंक योर सन एंड डॉटर विल हेल्प यू, नहीं, क्यों, उनकी अपनी लाइफ होती है. आपको जब तक रहना है तब तक सक्षम रहना है, इंडिपेंडेंट रहना है, उसके लिए आपको अपने ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी ये लेनी चाहिए. बिल्कुल सर, बिल्कुल. थैंक यू सो मच फॉर एनकरेजिंग सर, आई डेफिनेटली जॉइन. थैंक यू. Okay, anybody else who would like to ask any, NK sir, you can unmute yourself and ask, please. हाँ जी, माधवी जी आपके पास आते हैं अभी. एक NK sir, can you unmute yourself? Yes. Yeah, my name is Nidhi. हाँ जी निधि. हाँ जी, good evening. आपका वीडियो ऑन कर लीजिए. एक सेकंड, एक Am I visible? Yes, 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 you're visible. Please go ahead. मेरे को actually I'm prone to autoimmune disorders. मतलब कभी किस फॉर्म में निकल के आता है, कभी किस फॉर्म में निकल के आता है. और मैं खुद एक न्यूट्रिशनिस्ट हूँ, नेचुरोपैथी में भी हूँ और अभी मैं एक्यूप्रेशर में भी हूँ. तो उन सब से मिला जुला के बहुत रिलीफ हुआ, बहुत सारी चीजों को रिवर्स किया है. बट क्योंकि वो एक वो बोलते हैं ना प्रोन होती है बॉडी उस चीज के लिए. तो ये तेरा ही कॉल आ रहा था क्या? आ जाती है वापस. तो देखो वही था कि क्या इससे मुझे एक परमानेंट सॉल्यूशन मिलेगा. हाँ, वो आपको बताया मैंने, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर को अगर आप सिंपल तरीके से लोग समझना चाहे, बाकी लोग अगर समझना चाहे, तो आई स्टार्टेड विथ विकृति एंड प्रकृति. शुरुआत मैंने क्या किया, सेल्स खत्म हो रहे हैं और नए सेल्स बन रहे हैं, इसके साथ में शुरुआत किया. जब आप ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोलते हो ना, तो इनका बैलेंस थोड़ा बिगड़ता है ना.
कंस्ट्रक्शन पार्ट ऑफ योर बॉडी एंड डिस्ट्रक्शन पार्ट ऑफ योर बॉडी, इसका बैलेंस जब बिगड़ता है ना, तो बहुत सिंपल से टर्म्स में इसे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोलते हैं। तो आपके शरीर ठीक से सेल्स नहीं बना पाता, जो बनाने चाहिए वो नहीं बना पाता, या जिनको खत्म करना चाहिए वो खत्म नहीं कर पाता। तो उसको जब तक बैलेंस नहीं करेंगे, टिल यू बैलेंस इट। देखिए मैंने पहले भी बताया, फूड कैन हेल्प यू, इट कैन बी अ सपोर्ट, बट इट कैन नॉट बी क्यूरेटिव एज सच फॉर मोस्ट ऑफ द पीपल। फॉर मोस्ट ऑफ द, जिनको हल्की सी प्रॉब्लम है उनका तो ठीक हो जाएगा, उनका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन इफ इट कम्स इन सम काइंड ऑफ अ सॉफ्टवेयर इनसाइड, जेनेटिक्स में आ जाएगा, जैसे कहते हैं जेनेटिक्स में आया, तो फूड से फिर आप ठीक नहीं कर सकते, आप सपोर्ट कर पाए, ठीक करने के लिए आपको उसको चेंज करना पड़ेगा। तो ये प्रकृति विकृति का जब तक बैलेंस नहीं करेंगे, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का कोई सोल्यूशन है नहीं। आप कितना भी सोच लें, कैसा भी सोच लें, उसका कोई सोल्यूशन नहीं है। बट कैन वी रीच टू दीज टू सॉफ्टवेयर, और दो पक्ष के पास में दवाई खा के जा सकते हैं क्या? नहीं जा सकते। आप केमिकल दवाई जितना भी खाते हैं ना, आपका शरीर उसके लिए डिजाइन नहीं हुआ है, तो आपको नुकसान ही होता है। जो जितनी दवाइयां बढ़ गई पिछले 50 सालों में, उतना ही प्रॉब्लम आ गई अभी। तो ये आपको वो बैलेंस करना पड़ेगा, ओनली देन यू विल कम आउट ऑफ दिस ऑटोइम्यून डिसऑर्डर, है ना। वो बैलेंस कैसे करेंगे, वही हम आपको बताएंगे, आपका डायग्नोसिस करके, व्हाट हैज हैपेंड टू यू, वेयर शुड यू बैलेंस, कहां पे बैलेंस करना है, कैसे करना है, वही हम बताएंगे ना क्लास में। वही इसलिए डायग्नोसिस देखो आपको अभी नहीं सिखा सकते, वाय, क्योंकि आपका डायग्नोसिस करना पड़ेगा, तभी कुछ बता सकते हैं आपके साथ। इसीलिए वो क्लास में बुलाते हैं, क्योंकि वो फिर कमिटेडली होता है सारा। And my question is ki we will learn only about our conditions or others in general also? See, it will start from your condition and ultimately you will work on the whole body. So isliye ka you will start with one module and then ultimately you will learn all the three modules. Now you'll start with your problem and then you will work upon total the whole system. Ashtanga chikitsa isliye keh rahe na, every aspect of your life. Thank you so much. Okay, Ranen Kumar Vishwas has a question. Can it cure degenerative spondylolisthesis and herniation of L4 L5? We have talked about it. It's coming again and again. Degeneration, we have talked about it. Degeneration. We'll stop the degeneration and start the regenerative process, and the person will get a lot of help. Apart from that, because of certain non-alignment, disalignment also, this bulge happens. This disalignment की वजह से ये bulge आता है, तो वो alignment करेंगे and we do certain kinds of movement, उसकी वजह से वो आपको उसमें बहुत फायदा होगा, ये पहले ही बता चुके हैं। ठीक है ऋषि मैम, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन प्लीज, you've raised your hand. Thank you. Yes, thank you so much. Sir, मेरे सिर में बचपन से छोटे छोटे से कुछ दाने से थे, और वो अब थोड़े बड़े बड़े हो गए हैं। जैसे मैं आपको दिखाती हूँ कि जैसे मेरे सिर में ये वाले जो है बहुत बड़े, तो क्या ये ठीक हो सकते हैं? ये ना आपका लिम्फेटिक सिस्टम का इशू है। लिम्फ ग्लैंड होते हैं जिस जो कि मूव करते रहते हैं बॉडी के अंदर। लिम्फ होता है, वो वेस्टेज होता है, सेलुलर वेस्टेज होता है जी। वो फिर अगर ठीक से मूवमेंट नहीं आता शरीर में, तो कहीं पे डिपॉजिट हो जाता है, बड़ा हो जाता है, और कभी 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 ये लिम्फ जो है नोड बन के ना कैंसरस भी होता है, कभी कभी, सब में नहीं होता। तो जब आप ये इसमें ज्वाइन करेंगे ना, तो आप देखेंगे थोड़े समय बाद में ना ये थोड़ा कम हो जाएगा। आप इसमें देखेंगे ये कम हो जाएगा, जो छोटे वाले हैं वो गायब हो जाएंगे, और ये बड़े वाले हैं थोड़े कम हो जाएंगे, मगर प्रॉब्लम नहीं आएगा इसके अंदर। तो ये किस कारण से होता है? वही आपको बताया मैंने, ये लिम्फ डिपोजिशन की वजह से होता है। लिम्फ क्या होता है, सेल्स जो होते हैं ना, अपना वेस्टेज जो है ना सेल वॉल के बाहर छोड़ देते हैं, सेल के बीच में जो गैप्स होते हैं ना, वो फिर आप मूवमेंट करते हैं तो वो सेलुलर वेस्ट धीरे धीरे जाके लिम्फ नोड पे इकट्ठा हो जाता है, एक जॉइंट पे इकट्ठा हो जाता है ना, वहां पे इकट्ठा होके उसके बाद वो शरीर उसको निकाल देता है, डिटॉक्स कर देता है।
लेकिन ये मूवमेंट, ये मूवमेंट की वजह से ही होता है। वो सिर में, सिर में आपका है ना एक कुछ फोर्सेस होते हैं बॉडी के अंदर जो काम करते हैं, तो कौन सा फोर्स वीक हो गया, क्यों सिर में आ रहे हैं, ये डायग्नोसिस से हमें पता चल जाएगा, है ना, फिर उस पर काम कर सकते हैं हम। माधवी जी बताइए, अनम्यूट करके पूछ, अनम्यूट अनम्यूट, अभी नहीं हुए, अभी अनम्यूट नहीं हुए, हाँ अभी नमस्कार, नमस्कार नमस्कार सर, मैं आपके थायराइड रिवर्सल बैच से हूँ। तो सर मेरा थायराइड की रिपोर्ट तो बहुत दिनों से सही भी आ गई, मेडिसिन भी मैंने बंद कर दी है सर। तो अच्छा। कुछ दिनों से मुझे नी के साइड में और नीचे की तरफ पेन हो रहा है, दो तीन महीनों से। तो अभी मेडिसिन तो कोई नहीं खाए, क्योंकि आप बोलते हैं कि अपने आप बॉडी हील करती है, तो इसीलिए मैं ज्वाइन करना चाहती हूँ ठीक होने के लिए। तो वो थोड़ा बहुत है तो ठीक हो सकता है अपने आप, अगर थोड़ा और अपने आप को यंग करना है। तीन महीनों से सर बहुत हो रहा है, मतलब ऐसे जैसे बैठने के बाद खड़े होते तो दर्द होता है ऐसे। तो फिर आप थोड़ा कर लीजिए, आप कर लीजिए ये वाला कर लेंगे ना, तो इसमें बॉडी मूवमेंट्स है, इसमें ना मर्म विन्यास, बॉडी मूवमेंट्स और अंगन्यास तरीके की चीजें, वो फिजिकलिटी में बहुत हेल्प करती है, ये चला जाएगा। फिर दिखाया था तो उन्होंने बोला क्रॉस लेग करके नहीं बैठना, अब ज्यादा वॉक नहीं करना। अरे वो छोड़ो, फिर वो तो बोलो कि सांस लेने में तकलीफ है, तो सांस बंद कर दो सर। हम वो ये कोई सोल्यूशन छोड़ो, वेट कर रहे थे कि ऐसा कोई प्रोग्राम हो दर्द के लिए, और आपका ऐसा कलम तो ये स्टार्ट करेंगे ना, बहुत जल्दी चलाएगा ये, तो ये एक आध हफ्ते के अंदर ही आपका निकल जाएगा। सर माय हस्बैंड के सर तलवों के लिए, तलवों में भी दर्द हो रहा है। तलवों में तो उनकी गर्मी है शरीर के अंदर ज्यादा, डाइजेशन में थोड़ा गड़बड़ है, यूरिक एसिड बढ़ रहा है, सफाई नहीं हो रही शरीर की, थोड़ा शरीर को चलाना पड़ेगा और थोड़ा शरीर की गर्मी को कम करना पड़ेगा। अभी मे बी डाइजेशन का इशू है, उस वजह से भी हो रहा है, और इसकी वजह से होता हुआ ये है कि एचबी काउंट कम हो जाता है, हीमोग्लोबिन कम हो जाता है ना, उसके बाद शरीर के अंदर ज्यादा ये तकलीफ है, पांव जलन और पांव में तकलीफ, ये सब तो उनका 13 आया सर। हाँ तो वो फिर हीट बढ़ रही है, डाइजेस्टिव इशू की वजह से ज्यादा हो रहा है उनको। अभी मैंने बताया था ना वो शीतकारी, उनको बोलो करने के लिए, ठीक है, उनको आराम मिल जाएगा दो तीन दिन के अंदर, मगर करते जाए करते जाए ना। हेलो गुरु जी, कुंभक तो रात्रि कर रहे हैं, नहीं फिर गड़बड़ कर रहे हैं आप, आपके डायग्नोसिस के हिसाब से करना चाहिए, तो वही चीज करने पे हाँ तो आराम हुआ, लेकिन गर्मी बढ़ गई ना आपके शरीर की, वो इसीलिए ये हर एक इंसान के हिसाब से इसको सजेस्ट करते हैं, जिनकी गर्मी बढ़ जाती है उनको फिर उसको बैलेंस करने के लिए दिया जाता है या उनके हिसाब से दिया जाता है। तो अभी तो ये कर लीजिए, लेकिन अपना डायग्नोसिस पे करेंगे ना तो आप और भी अच्छा रहेगा, है ना। वैसे तो फायदा तो होता है, मगर हाँ पैर के तलवे में ना गर्मी बढ़ रही है आपके शरीर में, वो थोड़ा वीक होगा, एक तरफ ज्यादा वीक होगा, डिसअलाइन भी होता है ना शरीर, तो एक तरफ जहां कमजोरी होती है वहां असर आता है, अगर एक पांव कमजोर है ज्यादा चलेंगे तो वो पांव ज्यादा दर्द होगा, है ना। तो ये जो बताया ना अभी बताया था शीतकारी थोड़ा करेंगे, इससे आराम मिल जाएगा आपको, बट अलाइन थोड़ा डिसअलाइनमेंट है शरीर जी, एक में हो रहा है ना, तो अलाइन कर लेंगे तो ठीक होगा, दोनों ज्वाइन कर लो, कर सकते हैं ना सर, करते रहिए ना प्रैक्टिस। हाँ हाँ थायराइड वाला साथ में कर सकते हैं, वो हम बता देंगे आपको कब कैसे करना है, है ना। अभिनय पुरी मैम, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन। सर आई हैव अनदर क्वेश्चन, विल दिस हेल्प विद द यूरिक एसिड प्रॉब्लम, दिस प्रोग्राम? आई हैव ऑलरेडी टोल्ड, यस वी विल हेल्प, वी विल डायग्नोस योर प्रॉब्लम एंड देन सजेस्ट थिंग्स अकॉर्डिंगली। ओके एंड अनदर क्वेश्चन इज you have this different program for different ailment, but what I understood from whatever knowledge you have been sharing, it's like there is any disease that manifests in body is because of some imbalance in the body. So if I take care of that imbalance, then it should automatically take care of other ailments. So why then I need to join different program for different ailments? The thing is, will you be able to balance everything through one approach? That is the question. Now, okay. Suppose we
इन दिस प्रोग्राम वी आर फोकसिंग मोर ऑन द न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल सिस्टम. Okay. Now, if you do that, still you will get benefited in your organ issues or other problems. Okay. The only thing is, if you work upon that also focused, if you do a focused kind of a work on that aspect, it helps you to come recover faster and better. So that is why we are emphasizing, if you have neuromusculoskeletal issue, this is the program. If you have neuromusculoskeletal issue, apart from like acidity, IBS and those things, then that will be taken care in this program itself. But if you are suffering from hypothyroidism for 20 years, now that aspect needs a redressal in a focused manner also. Okay. Because there we just work upon that area. Okay. So it is not that you will not get benefited in your hypothyroid issue or some other diabetic issue. You will be benefited. But if you are suffering it from a long period, it is good that you address it in a focused manner also. Okay, sir. Thank you. Thank you, Anju Gujral, ma'am. Please unmute yourself and ask your question. Hello. Yes, we can hear you, ma'am. Hello. Can you hear me? Yes, Anju, ma'am, you can ask your question. Namaste, Swami ji. My name is Manju Gujral. मेरे को प्रॉब्लम है, थोड़ी सी सर्वाइकल की प्रॉब्लम है सर. T5 T6 में प्रॉब्लम है, थोड़ी सी डिसअलाइनमेंट भी लग रहा है सर. तो ये पॉसिबल है कि डिसअलाइनमेंट हो सकता है? हाँ, डिसअलाइनमेंट हो सकता है, क्योंकि अभी हम शरीर को जिस तरीके से इस्तेमाल करते हैं रोजमर्रा में, डिसअलाइनमेंट ऑलमोस्ट सभी के साथ में ही है, सभी के साथ में है. मैं आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ. आज से 25 साल पहले की बात है, तो किसी ने, मैं एक फिजियोथेरेपी सेंटर में गया, वहां एक डॉक्टर ने जबरदस्ती मेरा नर्व पुल हो गया था. तो मैंने कहा कि ये क्या करते हैं जरा देखें. तो वो जो करते थे उससे फर्क तो पड़ा नहीं, मगर उस डॉक्टर ने मुझे बता दिया कि सर्वाइकल है जी आपको, इसी वजह से होगा. मैंने कहती है कि भाई आपका ना 1-2 साल के अंदर बड़ी बुरी हालत हो जाएगी. 25 साल से तो अभी तो कुछ भी नहीं हुआ मुझे, उससे निकल सकते हैं. आप ये ना सोचें कि आपको जो स्टैंप लगा दिया ना आपके ऊपर, तो आपको बस प्रॉब्लम हो गया, ऐसा जरूरी नहीं है. ओपन रखें अपने आप को और हमेशा आप निकल सकते हैं. स्वामी जी, मैंने बहुत मतलब इलाज भी कराया, ट्रीटमेंट कराया, फिजियोथेरेपी कराया, किरोप्रैक्टर के पास गई, कोई ऐसा प्रॉब्लम कुछ नहीं सॉल्व हुआ मेरा. ऐसा मुझे लग रहा है कि मुझे मतलब बड़ी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है. देखिए, मैं तो शुरुआत से यही बोल रहा हूँ ना, अगर आप सही चीज करेंगे तो सही चीज होगी. ये तो मैं पहले से ही बोल रहा हूँ. आप फिजियोथेरेपी से रीजनरेशन, वो तो बोलते भी नहीं है ऐसा, और रीजनरेशन होता नहीं है, वो तो केवल मूवमेंट में हेल्प करने के लिए है. आप मूव नहीं कर पा रहे, ऐसा मान के चलिए ये जॉइंट नहीं हिल पा रहा, तो थोड़ा प्रेशर डाल के जॉइंट को हिला देंगे तो आपका थोड़ा मूवमेंट हो जाएगा. बट क्या जॉइंट में जो डीजनरेशन हो गया वो थोड़ी ठीक हो जाएगा उसकी वजह से, उस पर काम करना पड़ेगा. कभी कभी बहुत हल्की सी प्रॉब्लम है लोगों को, तो थोड़ा शरीर हिलाते हैं तो उनका वैसे भी ठीक हो जाता है. लाइट प्रॉब्लम है, थोड़ा बॉडी मूव करते हैं तो ठीक हो जाता है, मगर प्रॉब्लम एक लिमिट के आगे बढ़ गई है तो वो मूव करेंगे तो और नुकसान हो जाता है. ऐसा लगता है कि मेरे पीछे से ना धक्का मार रहा है सर पे, ऐसा लगता है धक्का मार रहा है सर पे. वो झटका इसलिए मार रहा है क्योंकि नर्व्स भी जब कमजोर हो जाती है ना, तो आपको देखता, आपको पता चलता होगा कई बार मसल्स ना अपने आप फड़कते हैं, हिलते हैं. हाँ जी, हाँ जी, है ना, शरीर पे ऐसे मसल्स हिलते हैं. वो क्यों हो जाता है? वो अचानक से उस पर इम्पैक्ट आ रहा है, उसको कहीं ना कहीं कमजोरी फील हो रही है और फिर नंब होते जाते हैं धीरे धीरे. फड़केंगे शुरुआत में, फिर नंब हो जाएंगे, फिर सेंसेशन ही खत्म हो जाती है. तो ये तो होगा, डीजनरेशन जहां पर भी होगा ना वहां पे ये असर आएगा. और नर्वस सिस्टम क्या है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंपल्स होते हैं. वो अगर सपोज करो उसको आप ऐसे करके टच भी कर दोगे तो झटका मारेगा वो. तो वो प्रोटेक्टेड होता है ना मसल्स के साथ में, प्रोटेक्टेड होता है. मसल घिस गए, मसल नहीं बने वहां पे ठीक से, या जॉइंट पे आ गया वो, आपके कार्टिलेज के साथ में जो मसल है उसके साथ में वो घिस गया कार्टिलेज,
वो दांतों में नहीं होता, ठंडा पानी लगता है, गर्म पानी लगता है। हाँ जी, क्या हाँ हुआ जी। नर्व जो है वो एक्सपोज हो गए, फिर वहां पे जरा सा आप टैप करो देखो क्या झटका लगता है। तो वो रीजनरेशन की जरूरत है, उसको स्ट्रेच वेस्ट कुछ भी करते रहो ठीक नहीं होगा। स्वामी जी, क्या जॉज में भी इंपैक्ट होता है क्या? हाँ, आपके गर्दन में जो भी इंपैक्ट होता है ना, वो एक्चुअली आपके बैलेंसिंग मैकेनिज्म के साथ भी इंपैक्ट होता है। आपको बैलेंस करने में भी तकलीफ आ सकती है, डिजीनेस हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं। हाँ जी, आपका नर्वस सिस्टम जो होता है ना, इसका कहते हैं वेस्टिब्यूलर नर्वस सिस्टम। कान में कॉकलिया होता है, ऐसे गोल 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 घूमे, उसके अंदर फ्लूइड होता है जिसकी वजह से आपका बैलेंस बनता है। वो भी नर्वस सिस्टम का हिस्सा है, उसे वेस्टिब्यूलर नर्वस सिस्टम बोलते हैं, वो भी नर्वस सिस्टम का हिस्सा। तो इसमें स्वामी जी क्या इसका ट्रीटमेंट क्या है? ट्रीटमेंट ही तो बता रहे हैं, मैं तो आपको ये भी बता रहा हूँ, आपकी आंखों पे भी असर आएगा। हाँ जी आता है, फिर तो उसको आपको वहां पे रीजनरेशन ज्यादा करना, उसको स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, अंदर से आपके रीजनरेशन फैक्टर को बढ़ाना पड़ेगा शरीर, है ना। तो ये आपको इसीलिए बताया, ये 8 लेवल्स हैं जिसपे आपको काम करना पड़ेगा, तो ये ईज आउट हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, है ना, आपको तो बिल्कुल आराम मिल जाएगा। तो ये प्रोग्रामिंग टाइम लगेगा, आप देखेंगे, सबको मैं बता रहा हूँ, 9 हफ्ते का ये कोर्स है, 9 हफ्ते में हम आपको सिखा देंगे। 9 हफ्ते में ही कई लोग का बॉडी बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, अगर वो कमिटेड रहे, नहीं तो टाइम लेगा, जितना भी टाइम ले, 3 महीना, 6 महीना, साल भर। अगर साल भर में आप बिल्कुल ठीक हो जाते हैं और आज से 10 साल यंग हो जाते, लगने लग जाते हैं, तो अच्छा है या बुरा है? अच्छा ही है, अच्छा है ना, लेकिन काम करना पड़ेगा आपको, कोई तो एक कदम तो उठाना पड़ेगा। हाँ जी, हाँ जी, तभी ये ठीक होगा। तो ये प्रोग्राम इसी के लिए है। थैंक यू स्वामी जी। यस भारती मैम, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन प्लीज। अग्रवाल वांट टू, हेलो, हाँ जी बोलिए। यस, स्विच ऑन योर वीडियो प्लीज। आई इवन इफ आई स्विच ऑन माय वीडियो यू विल नॉट सी मी बिकॉज़ आई हैव नॉट शेयर्ड माय फोटोग्राफ्स विद ज़ूम। ओके ओके, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन। I just wanted to know whether this course is only for the next month, because I have certain family obligations next month. No, ma'am. We start every Monday, so you can join whenever you are free. Not a problem. Please stay connected with us, and you'll get the updates. Thank you so much. Yes, Gul Lal Kaka, please ask your question. Sunil Agarwal. Hello. Can you hear me? One minute. Yes, Gul ma'am, you can ask your question. Yes, I have a lower back pain, and which is since many years, it's like this only, and there's no improvement after. You got muted, ma'am. Unmute yourself, ma'am, or we cannot hear you. Can you hear me? Yes, lower back pain, you said. Lower back pain, you said. Anything else? Yeah. Since many, many years, and I have been taking treatment, physiotherapy, and no improvement in that. After that, I got recently, last month, liver cirrhosis. That's what I was diagnosed by the doctor. So, both the problem can be solved. Both the things can be solved. The lower back pain, we will diagnose you for what factors have become weak in you. And then you go through the class to the 9th week period, and just do a little work upon your body. Liver cirrhosis is something where you will need a little extra supportive thing, which we will suggest you once you join the group. But is it curable? Yes, it is curable. Yes, liver cirrhosis is curable. But it should not deteriorate. That's what he told me. It is curable. It is curable. It is stoppable and curable also. But for that, we will suggest you certain other things. We only suggest those things for the program attendee, not other things. Yes, Sunil ji, aap apna question pooch sakte hain. Yes, thank you. Good question.
I would speak to Swamiji not to disperse physiotherapists. I'm a physiotherapist for last 50 years, having graduated from All India Institute of Medical Sciences in 72. And I've done my master's from US, and I'm now doing my PhD at this stage, 70. Mm-hmm. And what we are doing today is not pulling, pushing, or doing things. We understand the kinesiology, physiology, and biomechanics, and we go about that. So I'm sorry, Swamiji, whatever you say, don't defame us. I don't agree with you. You are defaming us on a national platform, and which I disagree. I worked all over the world. I have told you what physiotherapy does. No. So physiotherapy does some kind of a regenerative process. Is it a regenerative process? Are coming out 5 times better training than I trained in 1972 from AIMS. So please don't. Sunil ji, what I told is not defaming physiotherapy. What physiotherapy does, I just told you that. I just told what yoga does. I am not defaming any other therapy. Whosoever wants to go towards physiotherapy, they should do. People get helped with physiotherapy. What I am saying is, physiotherapy has a certain way to address certain problem. Other problem can physiotherapy address? No. तो मैंने तो वही बताया कि physiotherapy करता है. क्यों? आप physiotherapy कर रहे हैं? It is not, it is not about defaming anything. I have not, somebody will say yoga ko aapne galat bola. Maine to nahi bola galat. Pick any book of yoga. See what is the end product. It is samadhi. Somebody wants samadhi, please do yoga. I am not defaming yoga. I am not defaming anything. I am just telling you what it does. Agar wo chahiye, wo karo aap. ये ले लिए ओके भारती मैम यू कैन आस्क योर क्वेश्चन प्लीज भारती मैम प्लीज आस्क योर क्वेश्चन ओके आई थिंक शी इज नॉट दक्षिणा मैम शी हैज ऑलरेडी डन विद द क्वेश्चन दक्षिणा मैम ओके एंड वन मोर थिंग वी नीड टू अंडरस्टैंड एक और चीज हमको समझना पड़ेगा देर आर पीपल हु हैव कम हियर एंड सेड कि हमने फिजियोथेरेपी क्या लाया हमको फायदा नहीं हुआ आर दे डिफेमिंग फिजियोथेरेपी नहीं दे आर शेयरिंग देयर एक्सपीरियंस सो ये प्रोग्राम वो नहीं है जिसको हम किसी और चीज के लिए मना कर रहे हैं हम किसी चीज के लिए भी मना कर नहीं कर रहे हम ये बता रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं और दूसरा क्या करता है वो करना है वो आप करवाइए तो जो कहते हैं कि फिजियोथेरेपी से हेल्प नहीं मिला मुझे आर दे डिफेमिंग फिजियोथेरेपी ये तो कमाल की ये तो बड़ी अजीब सी बात हो गई ना ओके एनीबडी एल्स हु वुड लाइक टू आस्क देयर क्वेश्चन कैन प्लीज अनम्यूट एंड आस्क देयर क्वेश्चन यस प्लीज आस्क योर क्वेश्चन यस या हाय दिस इज सुनीला वारिंबे आई एम 57 इयर्स ऑफ एज आई हैव अ लॉट ऑफ नी प्रॉब्लम्स So I just wanted to know, and I am not able to lose my weight. So my metabolism is very low and mm-hmm. I am losing a lot of hair also. And the fourth problem that I have is I have a lot of water retention in my body, all over the body. If you just press the finger anywhere in the body, there's an indent coming in. Yes. So this is what I have been describing in the program. People who have joined late, जिन्होंने थोड़ा लेट ज्वाइन किया ना दिस होल रिकॉर्डिंग विल बी शेयर्ड इन द ग्रुप यू कैन वॉच इट अगेन दोबारा से आप देख सकते हैं व्हाट वी आई हैव बीन टेलिंग और शुरुआत से मैं बोल रहा हूं वी आर नॉट वर्किंग ऑन सर्टेन एस्पेक्ट ऑफ द बॉडी वेयर इट इज नीडेड फॉर एग्जाम्पल द ट्रांसपोर्ट सिस्टम ऑफ योर बॉडी एवरीबडी हु ज्वाइंस दिस प्रोग्राम दे विल लूज देयर वेट फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये तो मैं आपको साफ साफ बता देता हूं इट इज नॉट इवन अ क्वेश्चन नाउ दूसरी चीज द सेकेंड थिंग विच इज इंपॉर्टेंट देर आर पीपल हु गेट इंपैक्टेड ऑन देयर नी बिकॉज ऑफ द वेट एंड देर आर अदर पीपल हु गेट इनटू वायु दोष और डीजनरेटिव दैट एस्पेक्ट इज अ डीजनरेटिव प्रोसेस बिकॉज ऑफ द वेट ऑल्सो डीजनरेशन कैन हैपन और बिकॉज द डीजनरेटिव एस्पेक्ट ऑफ द बॉडी हैज इंक्रीज दैट
That is why due to which the degeneration can happen. Ayurved mein isi cheez ko kehte hain, if a person gets into a functional imbalance, they get into vata dosha. Isko vata dosha bhi kehte hain Ayurved mein. So, iski help kaise ki jayegi? How to come out of this? If you start doing kumbhak, the first thing that will happen is, and you'll notice it very soon, that you'll start losing weight. आप वेट लूज करना शुरू कर देंगे. एक तो सपोर्ट वहीं से मिल जाएगा. द मोमेंट यू स्टार्ट डूइंग अष्टांग चिकित्सा, योर डाइजेशन विल इंप्रूव. आपका डाइजेशन वैसे इंप्रूव होता है, देन द ट्रांसपोर्टेशन, बिकॉज सी वॉटर इज नॉट गेटिंग ट्रांसपोर्टेड. वॉटर अलॉन्ग विथ सर्टन वेस्ट इज नॉट गेटिंग ट्रांसपोर्टेड इन द बॉडी. दैट इज वाई इफ यू प्रेस एनी वेयर इट गेट्स डिप, वहां पर दब जाता है. करेक्ट. जो वेस्ट मटीरियल जो है वो निकल नहीं रहा. Correct. The detox is not happening properly. Correct. So I have given you an example. Even if your kitchen sink gets blocked, उसको भी आप अगर खोलना चाहें, what do? You apply a little pressure. Correct. थोड़ा pressure लगाते हैं ना? कहीं पर भी आप थोड़ा pressure लगाएंगे तो things will start moving in that region. Okay. इतना simple logic है. So when you do, when you start this Ashtanga Chikitsa, in every step there is something called as kumbhak, there is something called as breath hold, jisse ki aap ek effort lagayenge and you'll see it will start coming out of your body, the whole waste mat, kaiyon ka kaf nikalna chalu ho jata, the whole body gets detoxed and it gets cleaned. Weight to immediately, jinka aisa weight hai na, it is actually not fat, most of it is not fat. ये फैट नहीं है जिसे आप कहेंगे, एडिपोज टिश्यू नहीं है, इट इज मोर लाइक टॉक्सिन्स डिपोजिशन, वॉटर रिटेंशन. तो जैसे ही आप ये करना शुरू करते हैं, वॉटर रिटेंशन कहते हैं, जैसे ही आप करना शुरू करते हैं, इट विल फ्लश आउट. ओके. सो यू विल सी इमीडिएटली चेंज इन योर साइज. द साइज इज नॉट जस्ट ड्यू टू एडिपोज टिश्यू, इट इज ड्यू टू वॉटर रिटेंशन. कई बार ग्लास ब्लोटिंग भी होता, गैस भी फंसेगा, ब्लोटिंग होगा. ब्लोटिंग जैसे ही जाएगा, यू विल सडनली सी योर साइज विल कम डाउन एंड यू विल गेट लॉट ऑफ रिलीफ. आपके बॉडी में बड़ा रिलीफ, बड़ा हल्का महसूस होगा. सो दैट इज व्हाट आई हैव बीन सेइंग एंड दिस इज जस्ट वन थिंग व्हिच इज नीडेड टू बी अंडरस्टूड. एक ही चीज समझना चाहिए सभी को कि if you know what is the problem, where all these problem has happened, and you work towards strengthening those things, you can come out of lot of problems. Okay. यही बात मैं बता रहा हूँ. This is what we are doing. So even if we are working on the physical, like I told, physiotherapy केवल structure पे काम करता, उसके movements पे काम करता, joints पे काम करता. किस तरीके से move? He was telling kinetics. Kinetic is just movement. ठीक है ना? I was also telling that, but उनको अच्छा नहीं लगा कि भाई मेरी बात को, मैं पढ़ रहा हूं इतनी उम्र में आके तो मेरी बात को गलत बोला. भाई गलत होगा तो गलत बोलना भी चाहिए, पर मैंने गलत नहीं बोला. I said it works on that area, but we are working on much deeper level. Like I explained, we are working on marma. Physiotherapy doesn't work on marma. Now if I say physiotherapy doesn't work on marma, इसमें गलत क्या हो गया? Tell me. They are not working on marma. We are working on marma. ना तो मैं अपनी बढ़ाई कर रहा हूं ना उसको छोटा बोल रहा हूं. आई एम जस्ट टेलिंग यू व्हाट इट डज, व्हाट यू डू. मैंने ये भी बताया, इफ योर जॉइंट इज नॉट मूविंग, अगर जोर लगा के उसको मूव करा देते हैं तो लोगों को रिलीफ मिल जाता है. आई वॉज टॉकिंग अबाउट फिजियोथेरेपी, उससे रिलीफ मिल जाता है. बट वॉट एवर इट डज, इट शुड बी सेड इन दैट मैनर. हवाई बातें नहीं करना चाहिए. ओके. सो वी आर वर्किंग ऑन अदर लेवल्स ऑल्सो. ओके. है ना? आपके ट्रांसपोर्ट फैक्टर बढ़ जाएगा, आपके बॉडी में ना ट्रांसपोर्ट डिटॉक्स होना शुरू हो जाएगा. या बट देन इन दिस 3 मंथ्स का कोर्स में विल इट रिजॉल्व द इशू और डू हैव टू डू मोर कोर्सेस? हां, इट्स अ 9 वीक्स कोर्स, 9 हफ्ते का कोर्स है. इट विल रिजॉल्व मेनी इश्यूज, बट यस यू विल हैव टू डू इट, क्योंकि आपको सिखा देंगे ना. वी विल एम्बेड इट इन योर लाइफस्टाइल. आपकी लाइफस्टाइल में एम्बेड कर देंगे. If you keep doing it, you will come out of lot of problems in coming times. But you will have to put it in your lifestyle. अपने lifestyle में डालना पड़ेगा. ठीक है. Thank you. Thank you very much.
Yes, Abhinaya, Puri ma'am, you can ask your question. I think you've already asked. You want to ask some more question? Yeah, I have question because I have my uncle and aunt who live in village, and they have been told to replace their knees. And so I want to know, I want to suggest this program to them, but at the same time, that program, the language of instruction would be understandable because they are not very technology friendly people like me. You know, so how, what is the level of instruction and support that is provided in this program? So accordingly, then I can think of suggesting this program for them. See, what you can do also in our programs, people join for their mother, father, and for their spouse, who are not able to do it. And they teach, they help them do it properly or understand it properly. So, we could have said it like you learn the program and teach them the program, but everybody needs to be diagnosed. That is an area for which we need to diagnose that particular person and change the program according to their system. But what you can do, you can understand it properly and deliver it to them or help them do it properly. This is what mother, you can mediate in, you can become a mediator. So let me first do this program for myself, understand it. Yes, first do it for yourself, and yes. Then once I understand that, so that I will be able to comprehend better and then help them. So anyway, it is a 9-week program, and every week we'll be having 2 hours classes. And what I understood from the program. Okay, fine. Thank you, sir. Thank you for answering the question. And you are doing good job helping the humanity. Okay, so we have come to the end of the session. If nobody has any other question, thank you, Swamiji, for answering all the questions. So, namaste and good day. Good night, rather. Thank you so much. Thank you, ma'am. Please share the over 9-week program detail in the group so that I can decide. Yes, we will be sharing the booklet and the details in the WhatsApp group. So please stay connected with us. Even if you want to join the programs maybe a week or two later, you can do that. Just stay connected with us. And you can always, if you have any other questions, please feel free to write in the WhatsApp group. We will get back to you. Okay. Thank you so much. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Okay. Thank you. Okay. Bye-bye.